بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي رب زدني علما اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللهم الهمني رشدي وعذني من شر نفسي اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد جیسا کہ آپ لوگ جانتے ہیں کہ اور گزشتہ ہفتے ہم نے مختصر میں بتایا بھی تھا اور کچھ ساتھی نئے بھی ہیں ہمارے ساتھ میں تو انشاءاللہ جو لوگ بھی مستقبل میں آئیں گے ان کے لیے بھی ویسے ہماری جو کلاسز ہو رہی ہیں اس وقت لائیو ہے اور انشاءاللہ لائیو ہوتی ہے ہمیشہ جو ہے لائیو ہوا کرتی ہے لائیو سٹریم ہوتا ہے یوٹیوب پر اور آپ لوگ گھر جا کر اس کو بعد میں دیکھ بھی سکتے ہیں انشاءاللہ ہے نا جو لوگ نئے ساتھی پرانے ساتھی گزشتہ ہفتے جو لوگ تھے انہیں معلوم ہے یہ ہم جو کورس کر رہے ہیں اس کو یہ جو اس کے اندر جو کتاب پڑھائی جا رہی ہے اس کتاب کا نام کیا ہے دروس اللغہ العربیہ دروس اللغہ العربیہ لیکن یہ زیادہ تر جو ہے نا دروس اللغہ العربیہ کے نام سے مشہور نہیں ہے یہ انٹرنیٹ پہ مدینہ عربی کے نام سے بہت مشہور ہے یہ تو اگر آپ دروس اللغہ العربیہ دیکھیں گے تو مشکل ہو جائے گی آپ کو لیکن مدینہ عربی کا اگر ٹائپ کریں گے نیٹ پر تو بہت سارا مٹیریل اس کا ملے گا آپ کو ریلیٹڈ جو لوگ اس سے جڑا ہوا مٹیریل دیکھنا چاہتے ہیں آڈیو ویڈیو اس کے علاوہ بہت سارا ہماری کلاسز کے علاوہ بھی انٹرنیٹ پہ یہ اس کتاب کا جو سے ریلیٹڈ بہت سارا مٹیریل ہے اور خاص طور پر ہم نے گزشتہ ہفتے جیسا کہ بتایا تھا دروس اللغہ العربیہ جو کتاب ہے یہ شیخ وی عبدالرحیم صاحب کی لکھی ہوئی ہے ڈاکٹر وی عبدالرحیم صاحب یہ بہت مشہور ہے دیکھیے گا ڈاکٹر وی عبدالرحیم صاحب پوری لائف انہوں نے لگا دی عربی زبان میں اور ماسٹر ہیں کئی کتابیں لکھی انہوں نے ان کی جو دروس اللغہ العربیہ یا مدینہ عربی کے نام سے جو کتاب چل رہی ہے پورے دنیا میں فیمس ہے یہ ویل نون ہے سب لوگ اس کو جانتے ہیں اس کتاب کو اور لوگوں نے ماشاءاللہ اس کتاب سے بہت کچھ سیکھا ہے اور سیکھ بھی رہے ہیں آج بھی ہے نا اور یہ دیکھ رہے ہیں آپ دیکھیے مدینہ اسلامک یونیورسٹی کا نصاب ہے یہ جو سلیبس ہے یہ آلریڈی جو ہے پڑھایا جاتا ہے آج بھی پڑھایا جاتا ہے یہ مدینہ منورہ کے اندر جو اسلامک یونیورسٹی وہاں پر دیکھ رہے ہیں آپ اس میں تو ہم اپنے مرکز میں بھی یہی نصاب چلاتے ہیں اس کے پہلے بھی ہم نے یہی کتاب جو ہے نا پارٹ ون اور پارٹ ٹو الحمدللہ اس کے پہلے بھی بیچز ہمارے ہو چکے ہیں اور انہوں نے یہاں پر الحمدللہ بہت ساری چیزیں سیکھی ہیں اور یہی کتاب پڑھائی ہم نے اس کے ساتھ میں ہم کچھ چیزیں الگ سے بھی ان کے جو ہم اس کے اندر جو لیسن یا سبق پڑھاتے ہیں کچھ مشقیں بھی کرواتے ہیں ساتھ میں اور ساتھ ہی جو ہے انشاءاللہ ہم بات چیت اور گفتگو کے لیے ہم اس کے لیے کوشش کریں گے کہ ساتھیوں کو تھوڑا سے بات چیت کے جو جملے ہیں آفسوں میں استعمال کرنے کے لیے جو کام آتے ہیں وہ بھی ساتھ میں چلتے رہیں انشاءاللہ لیکن یہ بنیاد ہے یہ مضبوط بنیاد ہے یہ فاؤنڈیشن ہے جو لوگ بغیر فاؤنڈیشن کے پڑھنا چاہتے ہیں وہ کبھی بھی نہیں پڑھ سکتے آپ دس سال پڑھتے رہے کوئی فائدہ نہیں ہے ایسے آپ جو ہے نا چند جملے ادھر سے سیکھ لے چند جملے ادھر سے سیکھ لے اور اگر آپ سو دو سو جملے سیکھ لے تو آپ اتنے ہی اس میں رہیں گے سو دو سو جملوں کے اندر ہی رہیں گے بحرین کے اندر مثلا بحرینی اسٹائل کی عربی ہمارا فیس بک کا جو پیج ہے اس کا نام ہے عربک فار اردو اسپیکرس میرا اپنا جو ہے ایک پیج بھی ہے فیس بک پر آپ ٹائپ کیجیے گا اس میں عربک فار اردو اسپیکر کے نام سے تو اس میں الحمدللہ بہت سارا مٹیریل بھی ہوتا ہے بہت ساری معلومات ہے اور بحرینی جو عربی ہے خاص طور پر میں جانتا ہوں کہ ہماری کلاس کے اندر جو ساتھی آتے ہیں وہ خاص اسی مقصد سے آتے ہیں کہ بحرینی زبان کو سیکھے یا بحرینی لہجے کے اندر جو گفتگو ہوتی ہے اس کو سیکھے کوئی حرج نہیں ہے انسان جہاں پر رہتا ہے وہاں کی زبان سیکھنی چاہیے ڈو ان روم ایز رومنس ڈو والا معاملہ انسان جہاں رہتا ہے وہاں کی زبان سیکھنی چاہیے ہم اس کو منع نہیں کرتے ہیں لیکن یہ ہماری جو کلاسز ہیں یہ صرف ہم اس پر محدود نہیں کر سکتے ہیں ہم جو ہے نا صرف بحرینی عربی تک محدود نہیں کر سکتے ہم ہماری جو یہ جو نصاب ہے باضابطہ ہے منظم ہے اور اس نصاب کو لے کر ہم چلتے ہیں تاکہ ایک مضبوط بنیاد بنے اور جو لوگ اس نصاب کو پڑھیں گے انشاءاللہ بہت ساری چیزیں معلومات ہوں گی اور اگر آپ ممکن ہے آدمی سال دو سال کے بعد ملک چھوڑ دیتا ہے بحرین کے علاوہ دبئی چلا جاتا ہے کہیں کوئی قطر چلا جاتا ہے کوئی سعودیہ چلا جاتا ہے کوئی انڈیا پاکستان چلا جاتا ہے تو آپ وہ یہاں سے چلا گیا تو بحرینی عربی سیکھی تو وہ تو اس کے لیے بے فائدہ ہو جاتی ہے پھر لیکن ہم جو سکھا رہے ہیں وہ دنیا میں کہیں پر بھی رہے گا انشاءاللہ یہ مفید رہے گی اس کے لیے قائم دائم رہے گی انشاءاللہ یہ ہے نا ایور گرین ہے ہمیشہ رہے گی اس کے لیے تو یہ بنیاد ساتھ میں آپ لوگوں کو پڑھنا ضروری ہے ہیں اور انشاءاللہ آپ دیکھیں گے جب پڑھیں گے تو محسوس کریں گے کہ اس کی بات ہی الگ ہے اور ہم جو ہے پھر بحرینی جو عربی ہے اس کا پیج ہم پوسٹ کرتے رہتے ہیں اس کے جو جملے ہیں بحرینی عربی کے جو فریز ہیں بات چیت کے جو جملے استعمال کرتے ہیں ہم ہر ایک یا دوسرے دن جو ہے پوسٹ کرتے ہیں چار چھ جملے ہر روز دوسرے تیسرے دن تو لازماً کرتے ہیں
अल्हम्दुलिल्लाह फेसबुक पर हमारे तकरीबन 80 से ज़्यादा शीट हो चुकी है उस पर। तो जो लोग उस पेज को फॉलो कर रहे हैं और वो अरबी अपने डायरी में लिख कर रखें और वो जुमले याद करते रहें तो इंशाल्लाह वो बहुत सारा फ़ायदा उठाएंगे इस, है ना। और उसके लिए अलग से हम जो है ना जो दर्स होता है हमारे उसके अखीर में हम एक्सप्लेन कर दिया करेंगे बैरन अरबी के जो जुमले हैं एक एक शीट वाइज। शीट वन में हम बता देंगे कि देखिए जुमले बैरन स्टाइल के ऐसे होते हैं, फिर बाद में आप उसका प्रिंट निकाल लें अपने घर पर या उसका व्हाट्सएप पर आप फ़ोटो ले लें मोबाइल में, आजकल तो बहुत ईजी है, आप स्क्रीन शॉट ले लें अपने मोबाइल में हमारे पेज का और उसको अपने वो रखिए इस्तेमाल कीजिए, जुमले याद कीजिए। लेकिन याद करना ज़रूरी है, मेहनत करना ज़रूरी है, ये मुमकिन नहीं है कि अगर बगैर मेहनत के सिर्फ क्लास के अंदर जो वक्त लगाएंगे उसमें सीखना नामुमकिन है। सीखेंगे इंशाल्लाह, लेकिन आप जितना सीखना चाहते हैं या जितनी तवक्को रखते हैं या जितना एक्सपेक्ट करते हैं उतना नहीं सीखेंगे। तो घर पर जाके लाजिमन सीखना ज़रूरी है। और जो लोग यहाँ हमारी क्लास में नहीं है अपने घरों के अंदर हमारी क्लासेस देखते हैं यूट्यूब पर, तो हम उनसे भी अर्ज़ करते हैं कि इस क्लास को जो है ना एक ही क्लास को एक दो मरतबा लाजिमन एक से ज़्यादा मरतबा देखना चाहिए और याद भी करना चाहिए। और फेसबुक पर मैं जो है ट्रांसलेशन और तर्जुमे की मशक़ें करवाते रहता हूँ, पार्ट वन वालों के लिए भी पार्ट टू वालों के लिए भी, दोनों बैच के लिए मैं पोस्ट करते रहता हूँ, है ना, लो लेवल की और हाई लेवल की एडवांस लेवल की। तो लोग माशाल्लाह इंटरेक्ट करते हैं, उसके साथ इंटरेक्शन होता है, तर्जुमा करते हैं, हम उसका करेक्शन दूसरे दिन पोस्ट कर देते हैं फिर ताकि वो मैच कर ले कि उन्होंने जो बनाया था वो अरबी सही है नहीं है, किस हद तक सही है किस हद तक गलत है, मैच करके फिर तो हम उनके लिए ये हेल्प करते हैं। तो माशाल्लाह इसके ज़रिए से बहुत सारे लोग फ़ायदा उठा रहे हैं दुनिया भर में, और ये सिर्फ जो है ना हमारे लिए, हम ये दुआ करते हैं कि हमारा ये जो काम है सदक़ा जारिया बन जाए, इसके लिए मरकज़ भी जो काम कर रहा है ये भी कोई तजारती इदारा नहीं है, एक वो है और लोगों के लिए जो एक्सपर्ट्स हैं यहाँ पर जालियात हैं जो बाहर से आए हुए हैं इंडिया पाकिस्तान बांग्लादेश उनके लिए इदारा है दरअसल। तो अल्हम्दुलिल्लाह बहरहाल हम पॉइंट की तरफ आते हैं, ये जो किताब पढ़ रहे हैं हम इसको क्या कहते हैं, हम दुरुसुल लुगल अरबिया, इस किताब का नाम क्या है, दुरुसुल लुगल अरबिया। दुरुस का मतलब हमने गुज़िश्त हफ्ते, देखिएगा हमारे गुज़िश्त हफ्ते की रिकॉर्डिंग नहीं मिलेगी आपको, है ना, आज की रिकॉर्डिंग से स्टार्ट होगा इंशाल्लाह हमारे जो बैच जो है ना आज का पहला जो है उसमें होगा और उसके बाद से ऑनवर्ड्स चलता रहेगा वो, लेकिन हमने गुज़िश्त हफ्ते बहुत सारी चीज़ें समझाई थी। दुरुस का मतलब होता है दर्स की जमा है, ये दर्स की जमा, हम उर्दू में भी कहते हैं दर्स हो रहा है मस्जिद में फ़लाँ साहब का फ़लाँ आलिम साहब का, तो दर्स कहते हैं सबक को लेसन को, दीनी दर्स को भी दर्स कहते हैं, इसकी जमा दुरुस किताब का ना। और ज़ुबान या लैंग्वेज को क्या कहते हैं, लोगह कहते हैं, किसी भी लैंग्वेज को, अरबी लैंग्वेज, उर्दू लैंग्वेज, इंग्लिश लैंग्वेज, तो लैंग्वेज को या ज़ुबान को अरबी के अंदर क्या कहते हैं, ज़ुबान नहीं कहते अरबी में, ये ज़ुबान तो उर्दू का लफ्ज़ है, अरबी में क्या कहेंगे, लोगह, अल्लोगह, क्या कहेंगे हम, अल्लोगह, अरबिक लैंग्वेज, अल्लोगह अल अरबिया, अरबिक लैंग्वेज को क्या कहेंगे हम, अल्लुगल अरबिया, ये लफ्ज़ याद रखना ज़रूरी है क्योंकि हम अल्लुगल अरबिया ही सीख रहे हैं, नहनु नतअल्लम अल्लुगल अरबिया, इंशाल्लाह बातचीत के भी जुमले देंगे और इंट्रक्शन करेंगे इंशाल्लाह। तो अल्लुगह का मतलब लैंग्वेज, बुनियादी अल्फाज तो हमारे पास होना ज़रूरी है, जब हम अल्हम्दुलिल्लाह अरबी ज़ुबान का कोर्स कर रहे हैं तो कोर्स को क्या कहते हैं, अरबी ज़ुबान को क्या कहते हैं, और कॉन्वर्सेशन और गुफ्तगू को क्या कहते हैं, सबक को क्या कहते हैं, मश्क को क्या कहते हैं, इनके अरबी अल्फाज हमें याद होना ज़रूरी है। तो बहरहाल सबक को कहते हैं हम दर्स या दुरुस, सबक के लेसन को क्या कहते हैं हम दर्स, उसकी जमा दुरुस, और लैंग्वेज अरबिक लैंग्वेज को कहते हैं हम अल्लुगह अल अरबिया, अल्लुगह अल अरबिया, अरबी ज़ुबान का तलफ़ुज़ ज़रूरी है, जैसा कि हमने गुज़िश्ता हफ्ते भी जो है ना इस चीज़ पर इस चीज़ की तरफ तवज्जो दिलाई थी। अरबी ज़ुबान में हम जब बात करते हैं तो अरबी के कुछ हरूफ ऐसे हैं जिनका तलफ़ुज़ बहुत ज़रूरी है, सही, हम उर्दू में तलफ़ुज़ नहीं निकालते, उसकी ज़रूरत नहीं पड़ती हमें उर्दू में, उस पर तवज्जो भी नहीं करते, ज़रूरत नहीं हमें, लेकिन जब हम अल्फाज जो है ना अरबी में इस्तेमाल करते हैं, जैसे हम उर्दू में कहेंगे अरबी, जब हम उर्दू में कहेंगे उर्दू लहजे में मैं अरबी क्लास में जा रहा हूँ तो हम क्या कहते हैं, अरबी क्लास, देखिए आयन की आवाज़ नहीं निकालते हम, अलिफ की आवाज़ निकाल रहे हैं, कहते हैं हम अरबी क्लास, कुरान जो है अरबी में, हम क्या कहते हैं उर्दू स्टाइल में, कुरान अरबी में, कुरान अरबी में, कुरान और अरबी दोनों गलत है, तलफ़ुज़ बहुत ज़रूरी है अरबी ज़ुबान में, जान है अरबी ज़ुबान की, तलफ़ुज़ नहीं है तो अरबी नहीं है, है ना। तो ये साथ साथ में ही, इसका अलग से कोई हम टाइम नहीं निकालेंगे, इंशाल्लाह यहीं पर जो है ना रेड करवाएंगे, पढ़वाएंगे, करेक्शन करेंगे इंशाल्लाह, और यहीं पर जो है ना चीज़ें सही हो जाएंगी, कोई इतना बड़ा मसला नहीं है। महदूद हरूफ है अरबी के 28, 28 हरूफ है सिर्फ, 28 का तलफ़ुज़ ज़रूरी नहीं है, चंद हरूफ ऐसे हैं जिनका तलफ़ुज़ हम गलत करते हैं, बाकी तो कोई मसला नहीं है उसमें। तो हम अरबी अरबी या कुरान, कुरान नहीं है, क्या है, क्या कहना चाहिए, कुरान, अरबी नहीं कहना चाहिए, क्या कहना चाहिए, अरबी, हलक से
है ना, अरबी, इसके लिए अलग से टाइम निकालने की ज़रूरत नहीं, हम मश करा देते हैं यहाँ पर, जो हम तलफ़ुज़ करते हैं उसको पकड़ के रखें, तो हम कहेंगे अरबी, अरबी नहीं कहेंगे अरबी, तो हम पढ़ेंगे दुरुसुल लुगह अल अरबिया, दुरुसुल लुगह अल अरबिया, अल अरबिया कहेंगे हम, ये जान है, ये इसको पकड़ना ज़रूरी है। तो ये हमारा जो है ना, और ये जो है ना जुज़ुल अव्वल है, पार्ट वन का हमारा ये कोर्स है, अरबिक कोर्स। अब ये देखते हैं इंशाल्लाह, हमने गुज़िश्ता हफ्ते बताया था, ये देखिएगा चंद अल्फाज ऐसे हैं हमारे पास, उनको समझ लेते हैं पहले। लैंग्वेज का जो कोर्स कर रहे हैं हम, कोर्स को कहते हैं दौरा, क्या कहते हैं हम कोर्स को, लफ्ज़ दौरा इस्तेमाल करते हैं कोर्स के लिए, किसी भी कोर्स, इंग्लिश ज़ुबान का कोर्स हो, अरबी ज़ुबान का कोर्स हो, किसी भी ज़ुबान का कोर्स हो, उसको लफ्ज़ दौरा कहते हैं अरबी के अंदर। हमें कहना होगा कि भाई अरबी ज़ुबान का कोर्स, अरबिक लैंग्वेज कोर्स, तो हम कहेंगे दौरतुल लुगतिल अरबिया, क्या कहेंगे हम, दौरतुल लुगतिल अरबिया, ये दौरतुल लुगल अरबिया, क्या कहेंगे हम, दौरतुल लुगल अरबिया। तो दौरा का मतलब कोर्स, ये सिर्फ बताने के लिए, इंफॉर्मेशन के लिए, ताकि बुनियादी अल्फाज आपके पास मौजूद रहें, क्योंकि हम शुरू कर रहे हैं, लेकिन हम इसको रटवाएंगे नहीं, आप जो है ना लाजमन याद रखिएगा कि भाई हम कोर्स कर रहे हैं, तो अरबी ज़ुबान कोर्स को अरबी में कैसे कहेंगे हम, तो किसी को बताना होगा मैं अरबी ज़ुबान का कोर्स कर रहा हूँ मरकज में, तो आप कैसे बताएंगे, इंशाल्लाह वो जुमले बताएंगे। गुफ्तगु, आपस में जो हम बातचीत करते हैं, कॉन्वर्सेशन जिसको हम कहते हैं इंग्लिश में, गुफ्तगु, गुफ्तगु अरबी में क्या कहते हैं हम, मुहादसा, क्या कहते हैं हम, मुहादसा, मुहादसा का मतलब हदीस, हदीस का मतलब बातचीत, अरबी में हदीस का मतलब बातचीत को भी कहते हैं हदीस। फ़बिअय्य हदीसिन बादहु युमिनून, कुरान की आयत है ना, ومن اصدق من الله قيلا ومن اصدق من الله حديثا, तो हदीस का मतलब बातचीत, नबी सल्लल्लाहु, हम पढ़ते हैं ना नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस ऐसी है, तो हदीस का मतलब क्या होता है, आपका कलाम, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कलाम, तो हदीस का मतलब बात, गुफ्तगू अरबी में, उसी से कहते हैं मुहादसा, मुहादसा यानी बातचीत, गुफ्तगू, कम्युनिकेशन। तो मुहादसा बिल्लुगतिल अरबिया, मुहादसा बिल्लुगतिल अरबिया, अरबी ज़ुबान में गुफ्तगू, अरबी ज़ुबान में गुफ्तगू, उसको कहेंगे हम मुहादसा बिल्लुगह अल अरबिया। ये एक लफ्ज़ हुआ, तो दौरा एक लफ्ज़ हमने सुना यहाँ पर, और एक लफ्ज़ हमने पढ़ा मुहादसा, और तीसरा लफ्ज़ पढ़ा अल लुगह अल अरबिया, क्या पढ़ा हमने, अल लुगह अल अरबिया, दौरतुल लुगतिल अरबिया, उसके बाद पढ़ा मुहादसा बिल्लुगतिल अरबिया, उसके बाद सबक और लेसन को हम कहते हैं दर्स या दुरूस, दर्स या दुरुस, वो याद है, वो तो याद है आपको अल्हम्दुलिल्लाह। मश्क जो होती है इसके अंदर, अब हर दर्स के अंदर मश्कें हैं, एक्सरसाइजेज, हर लेसन के अंदर एक्सरसाइज है, हर सबक के अंदर नीचे आप देखेंगे जब ख़त्म होता है तो उसकी मश्कें होती है, तो मश्क को अरबी में कहते हैं तमरीन, एक्सरसाइज को क्या कहते हैं हम, तमरीन या तमारीन, जमा है ये, तमरीन जो है सिंगुलर या वाहिद है, तमरीन जो लफ्ज़ है क्या है, ये सिंगुलर लफ्ज़ है, वाहिद लफ्ज़ है, और तमारीन जो है ना प्लूरल लफ्ज़ है, जमा का लफ्ज़ है, बहुत सारी मशक़ें, मशक़ें, तो तमरीन का मतलब मश्क और तमारीन का मतलब मशक़ें, एक्सरसाइजेज, ये लफ्ज़ हुआ नए, ये याद रखिए। उसके बाद जो है ना सवाल, सवाल हम उर्दू में जैसे कहते हैं सवाल, हमारे उर्दू में क्या कहते हैं, सवाल, अरबी में सवाल नहीं कहते, हालांकि उर्दू में जो हम इस्तेमाल करते हैं ये अरबी ही का लफ्ज़ है, लेकिन हम उसका तलफ़ दूसरा करते हैं, गलत है वो, लेकिन उर्दू में सही है वो, उर्दू में अपनी जगह पर सही है। अरबी में कहते हैं सवाल, अरबी में क्या कहते हैं, सवाल को सवाल, अरबी में सवाल नहीं कहेंगे, हिंदी सवाल नहीं कहेंगे, हिंदी सवाल, जी ये सही, ये जो है ना सीखना ज़रूरी है। सवाल का मतलब क्वेश्चन, ठीक है, उर्दू में जिसको हम सवाल कहते हैं, उसकी जमा है असएला, सवाल की जमा क्या आती है, असएला, यानी क्वेश्चंस, ठीक है, जवाब, जवाब को जवाब ही कहते हैं, अरबी का लफ्ज़ है, हमारा हमारी उर्दू ज़ुबान में उधार लिया हुआ है, हम जो भी अल्फाज उर्दू में इस्तेमाल करते हैं हम अरबी ज़ुबान के, वो सब हमारे अपने ओन नहीं है, ख़ुद के नहीं है वो, हमने जैसे कि बताया था उर्दू ज़ुबान, इसके पहले भी जिक्र किया था, गुज़िश्त हफ्ते में बताया था हमने, हम जो उर्दू ज़ुबान बात करते हैं, उर्दू ज़ुबान हमारी खुद जो है ना वो अपनी ओन नहीं है, और हर ज़ुबान जो है एक जैसे कि दूसरी ज़ुबानें अपनी वो मज़बूत अपनी उनकी बुनियाद है, उर्दू जो है ना मुख्तलिफ़ ज़ुबानों का मुरक्कब है, ली हुई है, ज़्यादातर हिस्सा फ़ारसी और अरबी और तुर्की और हिंद और संस्कृत वगैरह के अल्फाज भी है उसमें, लेकिन बुनियादी जो अल्फाज है उर्दू ज़ुबान में अरबी ज़ुबान के और फारसी ज़ुबान के हैं ज़्यादातर, इसीलिए उर्दू को उर्दू कहते हैं, उर्दू का मतलब लश्कर होता है, जैसा कि हमने गुज़िश्त हफ्ते बताया था, ये तुर्की का लफ्ज़ है, ये लफ्ज़ उर्दू ख़ुद जो है ना उर्दू का लफ्ज़ नहीं है, जब आप उर्दू लुगात में देखेंगे, देखिएगा फिरोज़ुल लुगात वगैरह में या कहीं पर उर्दू देखिएगा तो बताया गया ब्रैकेट में कि ये तुर्की लफ्ज़ है, तो उर्दू का लफ्ज़ जो है ना ख़ुद उर्दू का नहीं है,
यानी उसकी अपनी बुनियाद जो है ना खुद उधार है। जैसे कि हम जो है हर चीज़ बाहर की ले रहे हैं, अभी हमारी अपनी खुद की कुछ नहीं है, सब जो है ना यूरोप अमेरिका की है। तो उर्दू जो लफ्ज़ है ये खुद तुर्की लफ्ज़ है, उर्दू लफ्ज़ नहीं है ये। बहरहाल जवाब, ये अरबी का लफ्ज़ है, उर्दू में मुस्तमल है। इसकी जमा आती है अजवेबा। क्या आती है इसकी जवाब जमा अजवेबा। तो यहाँ पर हो गए, यहाँ पर यहाँ तक चलते। अब हम जो है ना सबक शुरू करेंगे इंशाल्लाह। दरसुल अव्वल, गुज़िश्ता हफ्ते हमने बताया था कुछ चीज़ें, किसी के जहन में है गुज़िश्ता हफ्ते की बताई हुई चीज़ें? हमने चंद अल्फाज बताए थे, ये के लिए क्या लफ्ज़ पढ़ा था हमने? हाज़ा। जब हम कहते हैं किसी चीज़ को ये टेबल है, ये कुर्सी है, ये मस्जिद है, ये घर है, ये गाड़ी है, तो ये के लिए क्या लफ्ज़ बताया था हमने? हाज़ा हाज़ा। और ये चीज़ क्या है तो कहते हैं मा हाज़ा। किसी के सवाल करना होगा, मुझे कहना होगा कि भाई ये किताब है, तो मैं क्या कहूँगा? वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाह। मैं कहूँगा हाज़ा किताब। क्या कहूँगा मैं? हाज़ा किताब। अगर ये कहना होगा कि ये किताब है तो क्या कहूँगा मैं? हाज़ा किताब। लेकिन पूछना होगा किसी से कि ये क्या चीज़ है, तो अब हाज़ा के अब कैसे पूछेंगे उससे? तो माँ लगा देंगे, कहेंगे माँ हाज़ा। क्या कहेंगे हम? माँ हाज़ा, माँ हाज़ा ये क्या है? माँ हाज़ा हाज़ा किताब, माँ हाज़ा हाज़ा किताब। फिर अगर आपको कन्फर्म करना हो, अफर्म करना हो ज़्यादा जो है ना उसको, कि क्या ये किताब है, क्या ये किताब है, तो फिर अ हाज़ा या हल हाज़ा ये भी इस्तेमाल करते हैं, हल भी इस्तेमाल करते हैं, अ भी। तो अगर किसी से पूछना होगा कि क्या यह किताब है, क्या यह किताब है, तो हम पूछेंगे कैसे? अ हाज़ा किताब, अ हाज़ा किताब, अ हाज़ा किताब। तो अ लगा देते हैं सवाल के लिए, हल भी लगा देते हैं, आएगा उसमें आगे। तो हल और अ जो है एक ही चीज़ है। अगर वाकई वो चीज़ किताब है तो हम कहेंगे नाम हाज़ा किताब, नाम हाज़ा किताब। अगर किताब नहीं है तो कहेंगे ला मा हाज़ा किताब, ला मा हाज़ा किताब, ये किताब नहीं है। तो हाज़ा और मा हाज़ा और अ हाज़ा, समझ में आ रही चीज़ है? तो हमने जो गुज़िश्ता हफ्ते कुछ अल्फाज पढ़े, कुछ चीज़ें पढ़ी थी हमने, ये तस्वीर देखिएगा आप, इस ये पढ़ा था हमने। अब आज सबक इंशाल्लाह दोबारा उसको रिपीट करेंगे दरसुल अव्वल को, लेकिन जो पुराने साथी है और हमारी रिकॉर्डिंग नहीं है लेकिन उसकी, तो इंशाल्लाह जिन लोगों ने पुराने गुज़िश्ता हफ्ते का नहीं देखा उनके लिए भी कोई मसला नहीं है। इंशाल्लाह दरसुल अव्वल दोबारा आज पढ़ाएंगे और उसके बाद आगे बढ़ेंगे इंशाल्लाह। जिन साथियों ने पढ़ा था वो जहन में याद कीजिएगा कि ये लफ्ज़ हमने गुज़िश्ता हफ्ते पढ़ा हुआ है। ये तस्वीर देखिएगा, ये क्या लफ्ज़ है अरबी में, क्या कहते हैं इसको? क्या कहेंगे हम इसको? बैतुन। क्या कहेंगे हम? बैतुन। ये घर है तो कैसे कहेंगे आप? हादा बैतुन, हादा बैतुन। अगर पूछना हो आपको कि क्या ये घर है तो कैसे पूछेंगे आप? अ हादा बैतुन, अ हाज़ा बैतुन, या हल हाज़ा बैतुन, कोई हरज नहीं है। अगर आप हल बोलते हैं तब भी कोई हरज नहीं है, अ कहते हैं तब भी कोई हरज नहीं है, ठीक है? अ हाज़ा बैतुन, जी ये घर है। नाम हाज़ा बैतुन, नाम हाज़ा बैतुन। जब हम पढ़ते हैं तो बैतुन उन अन इन जो एंडिंग की जो आवाज़ें निकालते हैं, लेकिन अगर आपको किसी से बात करनी हो, बात कर रहे हो किसी से, तो फिर वहाँ उन अन इन की जो आवाज़ें निकालना ज़रूरी नहीं होता है। हम कहेंगे हाज़ा बैत। क्या कहेंगे हम? हाज़ा बैत। बातचीत के दौरान ये कहना नहीं ज़रूरी है कि भाई हाज़ा बैतुन, उन की आवाज़ ज़रूरी नहीं है, लेकिन जब हम पढ़ते हैं यहाँ पर क्लास में तो आवाज़ें निकालना ज़रूरी है, ताकि आपको पता चले कि भी ये लफ्ज़ पढ़ा कैसे जाएगा, क्योंकि कहीं पर उन पढ़ना पड़ेगा आपको, जब आगे बढ़ेंगे तो आपको समझ में आएगा। कभी उन पढ़ेंगे, कभी अन पढ़ेंगे, कभी इन पढ़ेंगे, है कि नहीं? कभी मोहम्मदुन पढ़ना पड़ता है, कभी मोहम्मदन पढ़ना पड़ता है, कभी मोहम्मदिन पढ़ना पड़ता है। लफ्ज़ मोहम्मद जो है एक ही है, लेकिन मोहम्मदुन, कभी मोहम्मदन, कभी मोहम्मदिन पढ़ते हैं कि नहीं हम जी? तो ये ज़बर ज़ेर पेश जो है ना एंडिंग के, वो ज़रूरी नहीं है जब हम बात करते हैं तो, लेकिन पढ़ते वक्त हमें तलफ़ुज़ करना ज़रूरी है ताकि हम समझें और सीखें उसको। तो मा हाज़ा, मा हाज़ा, हाज़ा बैतुन, हाज़ा बैतुन, अ हाज़ा बैतुन, अ हाज़ा बैतुन, नाम हाज़ा बैतुन, नाम हाज़ा बैतुन। एक लफ्ज़ और पढ़ा था हमने, एक तस्वीर देखिएगा, इसके लिए लफ्ज़ जहन में है आपके? मा हाज़ा, मा हाज़ा, मा हाज़ा, हाज़ा बाबुन, हाज़ा बाबुन। दरवाजे के लिए क्या लफ्ज़ पढ़ा है हमने? बाबुन, गुज़िश्ता हफ्ते पढ़ा है हमने, दोबारा रिपीट करते हैं ताकि इंशाल्लाह चीज़ें याद हो जाए। हाज़ा बाबुन, अ हाज़ा बैतुन, अ हाज़ा बैतुन, मा हाज़ा,
हाजा बाबुन, आ हाजा बैतुन, आ हाजा बैतुन, तवज्जो हमारी तरफ कीजिएगा। और इसमें शर्माने की भी ज़रूरत नहीं, चूँकि हम क्लास में सीखने आए हैं, है ना। गलती होगी तो कोई हरज ही नहीं है, आपकी ज़ुबान में जो आता है बोलिए, आपकी ज़ुबान पर जो चलती है चीज़ बोलिए। सब लोग जो है ना, मैं ख़ुद भी स्टूडेंट हूँ, आप लोग जैसे स्टूडेंट है तालिबे इल्म में, मैं भी हूँ, आज भी जो है मैं तालिबे इल्म ही हूँ, मैं भी सीखता हूँ चीज़ें अल्हम्दुलिल्लाह, आज भी सीखते रहता हूँ बहुत सारी चीज़ें। तो हम सब जो है एक ही कश्ती के सवार हैं, थोड़ा सा मुझे ज़्यादा आता है, आपको थोड़ा सा कम आता है, इंशाल्लाह एक दिन आएगा आप लोग भी इंशाल्लाह इस मरहले में पहुँचेंगे इंशाल्लाह, है ना। तो कभी भी जो है ना एहसास कमतरी का शिकार नहीं होना है हमने, ठीक है, एहसास कमतरी का शिकार नहीं होना है कि हम सीखेंगे नहीं, अरबी बहुत मुश्किल है, ये दिमाग में डाल दिया गया है अरबी मुश्किल है। अगर आप देखें कि भाई हर चीज़ मुश्किल है वैसे तो, इंसान अगर कुछ ना सीखे, कंप्यूटर अगर ना सीखे तो कंप्यूटर मुश्किल है, ड्राइविंग ना सीखे तो ड्राइविंग मुश्किल है, तो हर वो चीज़ जो ना सीखी जाए मुश्किल होती है, लेकिन जब सीख ली जाए तो आसान होती है। तो अरबी ज़ुबान लोगों के दिमाग में डाल दिया गया है, कुरान जो है ना तर्जुमे से पढ़ना गलत है, लोग भटक जाते हैं, बहक जाते हैं, ये दिमागों में डाल दिया गया है। और लोग जो है ना वैसे ही फिर अब कुरान को टच नहीं करते, सिर्फ नादिरा पढ़ते और चलते रहते हैं, और कुरान में लिखा कुछ है और करते कुछ है, और पूरी लाइफ चल रही है ऐसी, और मरने के बाद पता नहीं क्या होगा। तो ये बहुत ख़तरनाक बात है, ये कुरान को समझकर पढ़ना, कुरान को तर्जुमे से पढ़ना, कुरान की तफसीर पढ़ना फ़र्ज़ है हर इंसान पर, हर इंसान पर। ये कोई किसी की जागीर नहीं है मौलवी साहब की, कुरान, कुरान जो है सबके लिए, हुदल लिन्नास। कुरान में क्या फरमाया अल्लाह ने, अलिफ लाम मीम ज़ालिकल किताबु ला रैब फीह हुदल लिलमुत्तकीन। तो मुत्तकीन में सभी आ गए ना, सभी मोमिन आ गए, थोड़ी सिर्फ उलमा का तबका है। तो कुरान सबके लिए है, इवन नॉन मुस्लिम के लिए भी है। तो कुरान को समझकर पढ़ना ज़रूरी है और फ़र्ज़ है। बहरहाल हम उधर नहीं जाते, दीनी दर्स नहीं है ये दरूसुल लुगा अरबिया है ना, ठीक है बस। लेकिन हम चलते चलते कभी कभी भटक जाते हैं, तो आप इंशाल्लाह वापस आ जाया करेंगे। तो ये क्या है इस लफ्ज़ को, हम आप बताइए अरबी में क्या कहते हैं, इस लफ्ज़ को क्या कहते हैं हम, बाबुन, क्या कहते हैं हम, बाबुन। मा हाजा, मा हाजा, हाजा बाबुन, मा हाजा, हाजा बाबुन, मा हाजा, हाजा बाबुन, आ हाजा बैतुन, आ हाजा बैतुन, आ हाजा बैतुन, ला हाजा बाबुन, आ हाजा बैतुन, ला हाजा बाबुन, ला हाजा बाब, आ हाजा बैत, ला हाजा बाब। तो दो लफ्ज हमारे पास हुए, बैत और बाब। एक तस्वीर और देखिएगा, अच्छा ये जो बाब है ये खुला हुआ है ना, खुले हुए के लिए क्या लफ्ज पढ़ा हमने जहन में है, हमने बताया था जी, अगर कोई चीज़ खुली हो तो हम, कोई चीज़ खुली हो तो क्या कहते हैं हम उसको, मफ्तूह, क्या कहते हैं हम, मफ्तूह। और कोई चीज़ बंद हो तो क्या कहते हैं हम, मुगलक, क्या कहते हैं हम, मुगलक। ये देखिए मुगलक, और एक चीज़ देखिए मफ्तूह, ऐसा लिखा रहता है मफ्तूह। कोई चीज़ खुली हो तो कोई भी चीज़, ज़रूरी नहीं दरवाज़ा खुला हो तो मफ्तूह कहेंगे, और कोई चीज़ दूसरी खुली है तो उसके लिए कोई और लफ्ज़ है। खुला का मतलब खुला, ओपन का मतलब ओपन, कोई भी चीज़ हो, मरकज़ खुला है अल मरकज़ मफ्तूह, दुकान खुली है अल दुकान मफ्तूह, मस्जिद खुली है अल मस्जिद मफ्तूह। तो मफ्तूह का मतलब क्या हुआ, खुला हुआ या खुली हुई, उन हम मोहनत वो कर देंगे। अच्छा ये उल्टा हो गया, बाब मुगलक है यहाँ पर, वो उसकी वो होगी तस्वीर। तो ये देखिएगा, ये हादा बाबुन मफ्तूहुन, हादा बाबुन मफ्तूहुन, वहादा बाबुन मुगलकुन, वहादा बाबुन मुगलकुन। एक लफ्ज़ और देखिएगा, हमने पढ़ा हुआ मस्जिद, आपको तो मालूम है मस्जिद, ठीक है। ये देखिएगा चाबी के लिए क्या लफ्ज़ पढ़ा हमने, किसी के ध्यान में है, चाबी के लिए जी मिफ्ताहुन, चाबी के लिए क्या लफ्ज़ है, मिफ्ताहुन। चाबी कोई भी चाबी, गाड़ी की नहीं है, सिर्फ गाड़ी की चाबी को मिफ्ता नहीं, एनी की, एनी की कोई भी चाबी हो उसको क्या कहेंगे हम, मिफ्ताहुन, चाबी मिफ्ताहुन। अभी कंफ्यूज नहीं हो जाइएगा, एक लफ्ज़ पढ़ा है हमने खुले के लिए, क्या लफ्ज़ पढ़ा है, खुले के लिए ओपन मफ्तूह, खुले के लिए क्या लफ्ज़ पढ़ा हमने, मफ्तूह, और चाबी के लिए क्या लफ्ज़ पढ़ा है, मिफ्ताह। देखिए मिफ्ताह और मफ्तूह, इसमें कंफ्यूज नहीं हो जाइएगा, उसको ध्यान में रखना है। तो मफ्तूह का मतलब खुला हुआ, मफ्तूह का मतलब खुला हुआ, और मिफ्ताह का मतलब जिसके ज़रिए से खोला जाता है, जिसके ज़रिए से कोई चीज़ खोली जाती है उसको कहते हैं मिफ्ताहुन। तो मिफ्ताहुन और मफ्तूहुन लिखने की ज़रूरत नहीं, इंशाल्लाह ये चीज़ें यूट्यूब पर आपके पास अवेलेबल है, आप दोबारा देखिएगा घर में बैठ के, और उसको उसके अपने नोट बनाइएगा, और डायरी छोटी सी डायरी लाजिम रखिए, उसमें कुछ चीज़ें लिखिए, जुमले लिखिए, और पॉकेट में रख के उसको याद कीजिए।
पूरा हफ्ता आपके पास जो मिलेगा उसमें लाजमन याद करना है जुमले इंशाल्लाह, है ना। तो मफ्तूहुन और मिफ्ताहुन, मा हादा हादा मिफ्ताहुन, मा हादा हादा मिफ्ताहुन, अ हादा बैतुन, अ हादा बैतुन, हादा मिफ्ताहुन, हादा मिफ्ताहुन, हादा मिफ्ताहुन। ये देखिए किताब, हमें मालूम है किताब, किताब का मतलब किताब अरबी का लफ्ज़ है जो उर्दू में इस्तेमाल होता है वही लफ्ज़। अभी देखिए टेबल के लिए एक लफ्ज़ पढ़ा था हमने, टेबल के लिए किसी के जहन में है लफ्ज़ मकतबुन, टेबल को क्या कहते हैं हम मकतबुन, और तावीलतुन भी कहते हैं, तावीलतुन भी कहते हैं। मकतबुन का मतलब टेबल, और कुर्सी को क्या कहते हैं कुर्सी, आयतल कुर्सी हम कहते हैं कि नहीं कुरान में आयतल कुर्सी, अल्लाहु ला इलाहा इल्ला हु अल हय्युल कय्यूम, तो वो आयतल कुर्सी है पूरी। तो कुर्सी का मतलब, आयतल कुर्सी का मतलब क्या होता है, वो आयत जिसके अंदर कुर्सी का जिक्र है, अल्लाह की, अल्लाह की कुर्सी है, अर्श अलग है और कुर्सी अलग है, दो अलग चीज़ें हैं, वो अलग मसला है फिर। तो कुर्सी को कहते हैं हम कुर्सी, वसअ कुर्सीयुहु समावाति वल अर्द, ठीक है। और टेबल को क्या कहते हैं हम मकतब भी कहते हैं, और तावेला भी कहते हैं, और मकतब जो है ऑफिस को भी कहते हैं, ऑफिस को भी मकतब कहते हैं, हमारा ऑफिस जो है ना मकतब कहते हैं, और टेबल को भी मकतब कहते हैं। ये चीज़ें इंशाल्लाह याद हो जाएगी, घबराने की ज़रूरत नहीं है, परेशान होने की ज़रूरत नहीं कि कैसे याद करेंगे, जो जो दिन गुजरेंगे चीज़ें याद होती रहेंगी इंशाल्लाह, है ना। आप देखेंगे कि दो माह के बाद ये जो चीज़ें आज आप मफ्तूह और मिफ्ताह जो है ना अभी दिमाग में नहीं बैठा, आप अगले हफ्ते बैठ चुका होगा इंशाल्लाह, या एक माह के बाद जो है ना आपसे कहा जाएगा और आप यूँ बता देंगे इंशाल्लाह। इतनी मुश्किल होती है अल्हम्दुलिल्लाह हमारे पास, हम करवाते हैं बीच बीच में। सर ये ड्रायर की अरबी क्या है? जी दुर्ज जी, अच्छा बेड के लिए एक लफ्ज पढ़ा है हमने, बेड, बेड के लिए ये सरीरुन, बेड के लिए क्या लफ्ज है सरीरुन, बेड को क्या कहते हैं हम सरीरुन। ये अल्फाज जो है ना सबक के हैं, इंशाल्लाह दर्स पढ़ेंगे अभी उसके अंदर समझ में आएगा, और ये अल्फाज इसलिए याद करना ज़रूरी है जो जो हम आगे बढ़ेंगे इससे जुमले बनाएंगे। ये जो है हमारे जो है ना ये मुफरदात है, ये जो अल्फाज है, ये अल्फाज, इन अल्फाज के ज़रिए से ही आपको जुमलों का जो कंस्ट्रक्शन है, जुमलों की जो तरकीबें हैं, बातचीत में कैसे बनाते हैं आप, तो ये अल्फाज याद रखना ज़रूरी है। अगर अल्फाज याद नहीं होंगे तो फिर हम जो है ना जुमले नहीं बना पाएंगे, तो अगर ईंटें ना हो तो दीवार खड़ी नहीं कर पाएंगे हम, ठीक है। तो ये समझे कि एक एक ईंट है, एक एक लफ्ज़ जो है ना एक एक ईंट है, इन ईंटों को तरतीब से रखना है हमें। अभी तो बिखरी हुई हैं ये हमारे दिमाग में, ये ईंटें बिखरी हुई, ईंटें लाकर फेंक देता आदमी बिखरी हुई है, लेकिन तरतीब से लगाता है तो दीवार बन जाती है और घर बन जाता है। यही हाल लफ्ज़ों का है, है ना। इन लफ्ज़ों को हम तरतीब से जब रखेंगे तो एक खूबसूरत दीवार बन जाएगी इंशाल्लाह, अच्छा जुमला बनेगा उससे, अब आप बातचीत कर सकेंगे, आपके दिमाग में जो चीज़ है वो किसी को बता सकेंगे। तो इन लफ्ज़ों को जो है ना संभाल कर रखना, ये ख़तरे हैं, ये जो है ना एक साल के बाद दरिया बनेंगे इंशाल्लाह, ये अल्फाज जो ये ख़तरे हैं। हाँ वो बहरीनी अरबी है जी, बहरीनी अरबी है, मफ्तूह भी जी जी, दरवाज़ा खोलो जी जी, बत्तल का मतलब खोलो, तो वो बहरीनी अरबी है इंशाल्लाह। जब हम वो बहरीनी अरबी की कुछ बताया करेंगे तो उसमें वो चीज़ होगी, लेकिन हम बहरीनी अरबी को इसमें नहीं डालते हैं, चूँकि ये निसाब जो है ना, ये जो किताब है इसको एज इट इज़ पढ़ाते हैं, ताकि बहरीन के बाहर भी बहुत सारे लोग देखते हैं, बहुत सारे लोग देखते हैं, तो हम उनको कन्फ्यूज़ नहीं करना चाहते, और इंशाल्लाह आप भी जो है ना मुस्तफ़ीद होंगे इससे, और बहरीनी अरबी का मसला भी इंशाल्लाह मसले का हल है उसके लिए भी इंशाल्लाह, ठीक है। लेकिन प्योर बहरीनी अरबी की क्लास नहीं है ये दरअसल, लेकिन ये स्टैंडर्ड और क्लासिक अरबिक है। क्लासिक का मतलब ये नहीं होता है 2000 साल पुरानी अरबी, जिंदा ज़ुबान है, आज जो बोली जाती है वही ज़ुबान है हम जो सिखा रहे हैं यहाँ पर अल्हम्दुलिल्लाह। आज भी न्यूज़पेपर में जो इस्तेमाल होती है, टीवी पर जो इस्तेमाल होती है, मस्जिद के अंदर खुतबों में जो इस्तेमाल होती है, वही ज़ुबान है जो आज हम सिखा रहे हैं। ये नहीं जहन में रखिएगा कि हम 2000 साल वाली ज़ुबान आपको सिखा रहे हैं, वैसा मामला नहीं है इंशाल्लाह। आप मफ्तूह किसी बहरीनी से बोलेंगे तो उसको मालूम है मफ्तूह, ठीक है। तो आप जो इस्तेमाल जो यहाँ सीख रहे हैं आप वही बोलिए वहाँ पर जाकर, लेकिन वो जो बोल रहा है उसको तो समझ ही रहे हैं अल्हम्दुलिल्लाह आप, और हम अलग से भी समझाएंगे उसको क्लास के एंडिंग में, एक एक शीट आपको हम बताया करेंगे, तो वो चीज़ें आप अलग से रखिएगा उसको, इसको और उसको मिक्स नहीं कीजिएगा। लेकिन आप जो सीख रहे हैं यहाँ पर इसी लफ्ज़ को उनके साथ इस्तेमाल कीजिए, आप कहिए कि मफ्तूह अलबाब मफ्तूह, दरवाज़ा खुला है, तो वो समझ जाएगा बहरीनी। ऐसा नहीं कि उसको नहीं मालूम, उसको तो मालूम है, उनकी अपनी ज़ुबान है, वो भले ही कुछ भी बोले, लेकिन आप जो बोलेंगे वो समझेगा, क्योंकि आप सही चीज़ बोल रहे हैं, वो जो है ना गलत बोल रहा है, वो तोड़ रहा है। बत्तल और शक्कर अरबी का लफ्ज़ नहीं है, बत्तल शक्कर, यहाँ कहते हैं बत्तल अलबाब और शक्कर अलबाब, है ना, दरवाज़ा खोलो दरवाज़ा बंद करो, ये अरबी ज़ुबान का लफ्ज़ नहीं है, इन्होंने जो है ना लाया है कहीं से, या कुछ ना कुछ हेर फेर की है उसमें। लेकिन जब आप कहेंगे कि इफ्तह अलबाब और अगलक अलबाब, तो वो समझ जाएगा।
और ये जो है ना जब बत्तल और शक्कर अगर आप जो है ना मिस्र में जाकर बोलेंगे तो नहीं समझेगा कोई भी। अगर मिस्र में इत्तेफाक से या ये कि आपको सऊदीया जाने के इत्तेफाक हो मसलन उमरा हज को और आप चले गए और कह के भी बत्तल अलबाब और शक्कर अलबाब तो वो नहीं समझेगा, ठीक है। आप कहेंगे इफ्तह अलबाब और अगलक अलबाब तो वो समझ जाएगा। यही लफ्ज़ आप मिस्र में जाके बोलेंगे तो समझ जाएगा, यही लफ्ज़ जाके सीरिया में बोलेंगे तो समझ जाएगा, ये लफ्ज़ आप अमेरिका में जाकर किसी अरबी से बात करेंगे तो समझ जाएगा। तो आप दुनिया के किसी भी हिस्से में जाकर ये लफ्ज़ इस्तेमाल करेंगे जो हम पढ़ा रहे हैं इस क्लास के अंदर, आप दुनिया की किसी भी कोने में जाइए और ये लफ्ज़ इस्तेमाल कीजिए किसी भी अरबी के सामने तो वो समझ जाएगा कि आप क्या बोलना चाह रहे हैं और आपका मसला हल हो जाएगा। लेकिन बहरीनी जो लहजा है सिर्फ आप उसी पर इन्हिसार करेंगे तो आप अपाहिज हो जाएंगे बाहर जाकर, वहाँ आप शक्कर बत्तल नहीं कर सकते, चिदी चिदी नहीं कर सकते, वहाँ चिदी का मतलब इस तरह है ना, तो वो समझेगा ये आप क्या बोल रहे हैं। लेकिन यहाँ बोलते चिदी, चिदी का मतलब कदा, कदा का मतलब इस तरह। तो बहरहाल उसको जो है ना मिक्सअप नहीं करना है हमें इंशाल्लाह, वो अलग से रहेगी वो क्लास। तो बेड के लिए क्या अलग करते हैं हम शरीरुन, बेड के लिए क्या इस्तेमाल करते हैं शरीरुन। यही लफ्ज़ जो है ना ऐसा नहीं है कि 2000 साल पुराना ये लफ्ज़ है। आप जाइएगा किसी बहरीनी को बोलिए शरीर तो बताएगा हाँ बेड, शरीर का मतलब बेड। आप जो है ना आप जो शॉपिंग मॉल के अंदर जो उनके बुकलेट रहते हैं उसमें लिखा होगा शरीर, उसमें जो है ना कुछ और लफ्ज़ नहीं मिलेगा आपको, शरीर ही मिलेगा, ठीक है। तो आप जो भी चीज़ें पढ़ रहे हैं इंशाल्लाह ये जहन में रखें कि ज़िंदा है और आज भी इस्तेमाल होते हैं, न सिर्फ मस्जिद में, न सिर्फ टीवी चैनल पे, न सिर्फ न्यूज़पेपर में, बल्कि मार्केट के अंदर भी ज़िंदा ज़ुबान है ये जो हम सीख रहे हैं इंशाल्लाह। तो हम जो सीख रहे हैं वो लाजमन याद करना है हमें और उसको इस्तेमाल भी करना है, लोगों के सामने जाकर ऑफिस में इस्तेमाल कीजिए बग़ैर किसी झिझक के, है ना, बग़ैर किसी हेजिटेशन के इस्तेमाल कीजिए आप, ठीक है। बहुत सारे लोग शिकायत करते हैं कि यार मैं 6 महीने से अरबी सीख रहा हूँ लेकिन मुझे बात ही नहीं करना आता, बहरीनी लोग कुछ और बोलते हैं, हम कुछ और सीख रहे हैं। आप जो सीख रहे हैं वो इस्तेमाल कीजिए वहाँ पर, बस ये जहन में रखिएगा, ठीक है। तो ये जो है चंद अल्फाज देखिएगा, उसके बाद आज सबक शुरू करते हैं हम। हमने अद्दर्स पढ़ा है ना लफ्ज़, अद्दर्स का मतलब सबक, सबक नंबर 1 या लेसन नंबर 1, उसको क्या कहेंगे हम अद्दर्स अल अव्वल, अद्दर्स अल अव्वल। जो जो हम आगे बढ़ेंगे चीज़ें बढ़ती जाएंगी इंशाल्लाह, आप ये नहीं समझिएगा कि हम यहीं पर फंसे हुए, हम जो है ना तेज़ी से अभी नहीं चलाना चाह रहे। एक महीना तक जो है ना इंशाल्लाह जब आपका थोड़ा सा एक फैमिलियर हो जाएंगे, मानूस हो जाएंगे, तो आप देखिएगा फिर जो है ना आप एक मजबूत बुनियाद बनेंगे इंशाल्लाह। हम फर दौड़ाएंगे आपको तो कोई फ़ायदा नहीं है, हम तो 3 महीने में ख़त्म कर देंगे पूरा निसाब, मगर आप कहेंगे कि मुझे तो कुछ भी नहीं समझ में आया, तो हम यहाँ से आपको जो है ना खाली नहीं भेजना चाहते। यहाँ जो लोग आते हैं वो सीख कर जाते हैं, हमें मालूम है इंशाल्लाह, जो लोग टिक कर यहाँ रहते हैं वो सीखते हैं लाजमन, और दुनिया में जो लोग भी टिक कर सीखते हैं जमकर इस्तकामत के साथ मजबूती के साथ वो लाजमन सीखेंगे, और मेहनत के बगैर दुनिया में कहीं पर भी कुछ नहीं सीख सकता आदमी। आप इंग्लिश को भी सीखना चाहेंगे तो आप 3 महीने में कोई इंग्लिश नहीं सीखता है, लोग कहते हैं कि भी 48 घंटे और 72 घंटे में इंग्लिश का कोर्स, आप कुछ भी नहीं सीख सकते। गुड मॉर्निंग गुड इवनिंग के अलावा कुछ नहीं आएगा आपको, हाय हेलो के अलावा कुछ नहीं आएगा आपको 72 घंटे और 48 घंटे में। लैंग्वेज थोड़ी आती है 48 आवर्स और 72 आवर्स में, नहीं आती है, वो सिर्फ जो है ना कमर्शियल ऐड है वो सिर्फ। तो हम धोखा नहीं देना चाहते यहाँ पर किसी को ऐड बनाकर कि भाई ये 3 महीने में अरबी सीखी है, ये झूठे ऐड है ये, तो झूठ बात करना गलत बात है, ठीक है। तो इंशाल्लाह जो सीखेंगे, लेकिन जिस पीरियड में आप देखेंगे उस पीरियड में आपने बहुत कुछ सीखा है इंशाल्लाह। तो अद्दर्स अल अव्वल, अद्दर्स अल अव्वल, इस सबक में ये क्या बता रहे हैं हादा लफ्ज के बारे में इस्तेमाल, क्या बता रहे हैं ये हादा, हमने पढ़ा कि हादा यह क्या है, क्या है यह क्या है, और हादा का मतलब ये है, हादा का मतलब ये है, और यह क्या है उसके लिए क्या बताया हमने अभी, यह क्या है था माँ हादा, यह क्या है के लिए क्या बताया हमने अभी माँ हादा, और क्या यह किताब है तो कैसे पूछेंगे आप, क्या यह किताब है आ हादा किताब या हल हादा किताब, ये तीन अल्फाज साथ में लेकर चलना है हमें। तो हादा देखिएगा ये लिखा हुआ है क्या, ये देखिए घर है ये, तो हम कैसे कहेंगे हादा के साथ इस्तेमाल कीजिए इसको, हादा बैतुन, हादा बैतुन, हादा बैतुन, ये देखिएगा यहाँ पर तस्वीर में हादा बैतुन, ये एक घर है या कोई घर है, तो हम कहें ये घर है, दिस इज ए हाउस, इंग्लिश में कहते हैं ना अ हाउस, तो अ हाउस जैसे कहते हैं तो उन अन इन की आवाज़ जो है ना वो तर्जुमा करते हैं उससे, दिस इज अ हाउस, तो कहते हैं द हाउस, तो द हाउस और अ हाउस, द हाउस के लिए अल लगाते हैं अल बैत, तो अल जो है दी की जगह पर इस्तेमाल होता है, तो उन अन इन की आवाज़ एक ही आती है। तो बहरहाल हादा बैतुन, ये एक
घर है या ये घर है। उसके बाद हाजा मस्जिदुन, महाजा महाजा हाजा मस्जिदुन, महाजा हाजा मस्जिदुन, अहाजा बैतुन, अहाजा बैतुन, ला हाजा मस्जिदुन, ला हाजा मस्जिदुन, अहाजा मस्जिद, महाजा महाजा हाजा बैतुन, महाजा हाजा बैतुन। उसके बाद देखिएगा हाजा बाबुन, हाजा बाबुन ये एक दरवाजा है, हाजा बाबुन ये एक दरवाजा है, ये एक दरवाजा है। उसके बाद हाजा किताबुन, हाजा किताबुन, महाजा हाजा किताबुन, आ हाजा बाबुन, ला हाजा किताबुन, ला हाजा किताबुन, आ हाजा मिफ्ताहुन, लहाजा किताबुन, लहाजा किताबुन, व महाजा महाजा, हाजा कलमुन, महाजा हाजा कलमुन, हाजा कलमुन, अहाजा किताबुन, अहाजा किताबुन, ला लहाजा कलमुन, ला हाजा कलमुन, हाजा महाजा महाजा, हाजा मिफ्ताहुन, हाजा मिफ्ताहुन, हाजा मिफ्ताहुन, आ हाजा बाबुन, ला ला हाजा मिफ्ताहुन, ला हाजा मिफ्ताहुन, व महाजा व महाजा, हाजा मक्तबुन, महाजा हाजा मक्तबुन, महाजा हाजा मक्तबुन, आ हाजा कुर्सीयुन, ला हाजा मक्तब, आ हाजा कुर्सी, ला हाजा मक्तब, व महाजा व महाजा, हाजा सरीरुन, हाजा सरीरुन, हाजा सरीरुन, सरीरुन, आ हाजा बैतुन, ला हाजा सरीरुन, ला हाजा सरीरुन, व महाजा हाजा कुर्सीयुन, महाजा हाजा कुर्सीयुन, आ हाजा कलमुन, ला हाजा ला हाजा कुर्सीयुन, ला हाजा कुर्सीयुन। ये जो है ना अब देखते हैं ये एक दरसुल अव्वल के अंदर। उसके बाद देखते हैं हमने पढ़ा कि हम महाजा पूछने के लिए, पूछने के लिए सवाल महाजा क्या पूछते हैं हम, ये क्या है, व्हाट इज दिस, महाजा का मतलब व्हाट इज दिस, दूसरे पेज पर महाजा। तो महाजा महाजा महाजा, हाजा बैतुन, महाजा हाजा बैतुन, आ हाजा बाबुन, ला लहाजा बैतुन, ला हाजा बैतुन। देखिए इन्होंने सवाल पूछा है महाजा आ हाजा बैतुन, ला नाम हाजा बैतुन, महाजा आ हाजा बैतुन, नाम नाम आ हाजा बैतुन, नाम नाम हाजा बैतुन, आ हाजा बाबुन, ला ला हाजा बैतुन। तो नाम और ला के साथ में जवाब देना जरूरी है, और दिमाग हाजिर रहेगा तो आप फौरन हम क्या पूछ रहे हैं उस पर तवज्जो कीजिएगा, हमारे जुबान से जो लफ्ज़ निकल रहा है उसको पकड़ना ज़रूरी है आप, है ना। सिर्फ जो है ना गायब दिमागी के साथ करेंगे तो धोखा खा जाते हैं, ठीक है। तो महाजा हा आ हाजा बैतुन, महाजा हाजा बैतुन, महाजा हाजा बैतुन, आ हाजा बैतुन, नाम आ हाजा बैतुन, नाम हाजा बैतुन, आ हाजा बाबुन, ला हाजा बैतुन, ला हाजा बैतुन, हाजा बैतुन, नाम। देखिए उसका जवाब लेफ्ट में लिखा हुआ है, नाम हाजा बैतुन, हाजा बैतुन, नाम महाजा हाजा बैतुन, और हाजा बैतुन, नाम हाजा बैतुन। आपकी किताब में ये चीज मौजूद है। उसके बाद जो है ना महाजा महाजा, हाजा कमीसुन, हाजा कमीसुन, शर्ट को उर्दू में भी कमीज ही कहते हैं ना हम, अरबी का लफ्ज है कमीज, अरबी ही का लफ्ज है कमीज, सूरह यूसुफ में लफ्ज इस्तेमाल हुआ है, इधब बे कमीसी हाजा, है ना। यूसुफ अलैहिस्सलाम ने कहा कि मेरे कमीज लेकर जाओ और अब्बू के चेहरे पर डाल दो, तो हज़रत याकूब जो है ना हज़रत यूसुफ की याद में यूसुफ अलैहिस्सलाम कुएं में डाला गया, और काफ़ी अरसे तक जो है ना परेशानियाँ और ट्रायल रहा उनका। तो उसके बाद पता चला तो कहा यूसुफ अलैहिस्सलाम ने आखिर में, आखिर का सिनेरियो ये एंडिंग वाला, तो कहा कि भाई अपने भाइयों से कि मेरा शर्ट ले जाओ और अब्बू के चेहरे पर डाल दो, तो इंशाल्लाह वो जो है ना रोते रोते आप जो है ना बिनाई ख़त्म हो गई थी आपकी बसारत, तो बिनाई जो है ना हज़रत याकूब की ख़त्म हो गई थी, इतना रोते थे आप हज़रत यूसुफ की याद में, तो आंखें जो है ना वो हो गई थी।
तो हज़रत यूसुफ़ ने कमीज़ दी, कहा कि भैया कमीज़ ले जाके उनके चेहरे पर डालोगे तो उनकी बीनाई वापस आ जाएगी, आँखें वापस हो जाएगी, यरतद बसीरन, है ना। तो कमीज़ का लफ्ज़ सूरह यूसुफ़ में इस्तेमाल हुआ है और कमीज़ आज भी इस्तेमाल, अब मार्केट में जाएंगे तो भी कमीज़ ही कहते हैं, ठीक है। तो महादा हादा कमीसुन, महादा हादा कमीसुन, हादा कमीसुन, अहादा बैतुन, ला हादा कमीसुन, ला हादा कमीसुन, देखिएगा आपके पास मौजूद है ये, महादा हादा कमीसुन, महादा हादा कमीसुन, उसका जवाब इधर है, सवाल उधर है, जवाब इधर लेफ्ट में है उसके, तो महादा हादा कमीसुन। जो लोग ऑनलाइन है जिनके पास किताब नहीं उनके लिए मसला होता है, तो उनके लिए ज़रूरी है टेक्स्ट को दिखाना। उसके बाद है महादा हादा कुर्सीयुन, इन्होंने सवाल कहा है, पूछा है अहादा शरीरुन, देखिएगा सवाल क्या पूछ रहा है इसके बारे में, अहादा शरीरुन, अहादा शरीयुन, महादा हादा कुर्सीयुन, सवाल पूछ रही है अहादा शरीरुन, अहादा शरीरुन, ला ला हादा कुर्सीयुन, अहादा शरीरुन, अहादा शरीरुन, ला हादा कुर्सीयुन, जवाब क्या हुआ, ला हादा कुर्सीयुन, ला हादा कुर्सीयुन। उसके बाद सवाल पूछ रही है अहादा मिफ्ताहुन, अहादा मिफ्ताह, अहादा मिफ्ताह, महादा हादा कलम, महादा हादा कलम, अहादा मिफ्ताह, ला हादा कलम, ला हादा कलमुन, ला हादा कलमुन, महादा हादा नजमुन, हादा नजमुन, हादा ये सितारे को क्या कहते हैं अरबी में, नजमुन, महादा, महादा, सवाल इन्होंने पूछा है महादा ये क्या है, ये क्या है, तो इसको अरबी में कहते हैं नजमुन, हादा नजमुन, हादा नजमुन, ये सितारा है, सितारे को अरबी में क्या कहते हैं, कुरान के अंदर एक सूरत है उसका नाम ही सूरतुन नजम है, कुरान के अंदर एक सूरत है उसका नाम ही क्या है, सूरतुन नजम है, वन नजम इदा हवा मा ज़ल्ला साहिबुकुम वमा गवा, ठीक है। तो सूरतुन नजम जो है ना कुरान की एक सूरत का नाम ही है दरअसल, और नजम सितारे को भी कहते हैं, ठीक है। तो नजमुन का मतलब सितारा, नजमुन का मतलब सितारा। तो ये जो है ये ख़त्म हुआ सबक यहाँ पर, और ये देखिए कि तमरीन, तमरीन आप घर जाकर कीजिएगा, हमने गुज़िश्त हफ्ते बताया था कि हमारे पास इतना वक्त नहीं होता यहाँ पर कि हम तमरीनें करवाएं, तो आप लाजमन घर पर जाकर एक डायरी लाजमन बनाइए, ज़रूर है, ज़रूरी है कि आप डायरी या नोटबुक या रजिस्टर कुछ बनाइए, और ये जो तमरीन जो देते हैं मशकें एक्सरसाइजेज उसको घर में कीजिए। मसलन इन्होंने पूछा हुआ है, तमरीन में दिया हुआ है इन्होंने कि भाई माँ हादा, तो आपको रजिस्टर में लिखना है, आपको लिखना है वहाँ पर कि हादा, या अपनी किताब में लिखिए कोई मसला नहीं है, पेंसिल से लिखिए ताकि किताब ख़राब ना हो, तो अपनी किताब में लिखिए यहाँ साइड में हादा, क्या लिखेंगे, माँ हादा, हादा मिफ्ताहुन। तो ये एक्सरसाइज घर पे जाके करनी है, लेकिन हम शुरू में करवाएंगे इंशाल्लाह कुछ दिन तक, लेकिन फिर जब मज़ीद पढ़ाई आगे बढ़ेगी तो आपको घर में ही करना है वो, तो आप अपने पेंसिल से लिखिए यहाँ पर साइड में ताकि रिकॉर्ड में वहीं पर रहे आपके पास, तो माँ हादा हादा मिफ्ताहुन। इसी तरह इन्होंने पूछा है महादा, महादा हादा, ऑफ कर दें, ठंडी लग रही है ऑफ करें, महादा हादा किताबुन, हादा किताबुन, महादा हादा कलमुन, महादा हादा कलमुन, वो महादा हादा बाबुन, महादा हादा बाबुन, हादा बाबुन, वो महादा महादा हादा बैतुन, महादा हादा बैतुन। अल्फाज जब याद होंगे तो इंशाल्लाह जुमले अभी थोड़े से बढ़ेंगे, लंबे होंगे जुमले तब और मज़ा आएगा आपको, ये तो सिर्फ सिंगल अल्फाज है, लेकिन जब जुमले बनाएंगे तो आपको समझ में आएगा इन लफ्ज़ों का इस्तेमाल कैसे होगा और जुमले कैसे बनेंगे। दो या दो से ज़्यादा अल्फाज हमको कहना होगा कि भाई ये दरवाज़ा खुला है, दरवाज़ा बंद है, चाबी गाड़ी में है, गाड़ी जो है रोड पर है, इमाम साहब मस्जिद में है, मस्जिद करीब है, मस्जिद दूर है, जब ये जुमले बनाएंगे तो आपको और दिलचस्पी पैदा होगी इंशाल्लाह, और वो इंशाल्लाह जल्द ही आएगा वो, लेकिन हम पहले दिन बहुत सारी चीज़ें नहीं बता सकते, बुनियादी चीज़ें जो इस किताब में है उसी को हम इंशाल्लाह पकड़ के चलेंगे। वो महादा महादा हादा कुर्सी, महादा हादा कुर्सी युन, हादा कुर्सी युन। उसके बाद जो है ना तमरीन नंबर दो दिया हुआ है इन्होंने अहादा बैत, महादा महादा हादा मस्जिद, अहादा बैत, ला हादा मस्जिद, लहादा मस्जिदुन, अहादा मिफ्ताह, लहादा कलम, अहादा मिफ्ताह,
لا هذا قلم وأهذا قميص؟ نعم. أهذا قميص؟ نعم. هذا قميص. أهذا قميص؟ نعم. هذا قميص. هذا قميص. أهذا نجم؟ أهذا نجم؟ نعم. نعم. هذا نجم. أهذا نجم؟ نعم. نعم. هذا نجم. نعم. هذا نجم. تو اب یہ جو ہے نا تمرین نمبر دو ہم نے کروا دی ہے. تین جو ہے آپ گھر میں رکھ, یہ لکھا ہوا ہے انہوں نے تمرین نمبر تین میں, اقرأ واکتب. اس کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ آپ اس کو بول کر لکھیے اپنے, یہ دیکھیے لکھواتے ہیں یہ. تو جب آپ گھر میں جائیے گا تو ڈائری یا رجسٹر بنائیے اور اس میں لکھا ہوا ہے اقرأ واکتب. اقرأ کا مطلب پڑھیے. اقرأ بسم ربک الذی خلق, پہلی وہی قرآن کی جو پہلی وہی یا پہلی آیت کون سے نازل ہوئی؟ اقرأ. ہاں, اقرأ بسم ربک الذی خلق, خلق الانسان. جی, تو اقرأ کا مطلب پڑھو. اقرأ کا مطلب پڑھو. ہم اردو میں کہتے ہیں قرات, قرات پڑھتے ہیں. فلاں صاحب کی قرات بہت اچھی ہے. قرات کا مطلب پڑھنا, ریڈنگ. تو اقرأ واکتب, کتب یکتب کا مطلب ہوتا ہے لکھنا. تو اقرأ واکتب کا مطلب ہوا کہ اس کو جو ہے نا بول کر لکھیے آپ. آپ اپنے رجسٹر میں لکھیے بھی یہ الفاظ اور بول بول کر لکھیے. تو آپ اپنے گھر میں لازمانی اس کو بول بول کر لکھیے گا, زور سے, لاؤڈلی, زور سے, بلند آواز سے. ہذا مکتبن لکھیے گا بھی اس کو. ہذا مکتبن اپنے نوٹ بک میں ایسا لکھیے, ہذا مکتبن بول کر. پھر اس کو لکھیے گا ہذا مسجدن, بولیے اور لکھیے, بولیے اور لکھیے. تو یہ آپ کی زبان جو ہے نا, آپ کی زبان کو عادت ہو جائے گی عربی زبان کے تلفظ کی. ہذا مسجدن, تو بولتے جائیے اور لکھتے جائیے. تو اقرأ واکتب والا معاملہ جو ہے نا آپ اپنے گھر پہ کرنا ہے انشاءاللہ. ٹھیک ہے, ہم جو ہے آتے ہیں گفتگو کی طرف تھوڑا سا انشاءاللہ. اگلے ہفتے انشاءاللہ اب جب درس ثانی شروع ہوگا اور ثالث انشاءاللہ, تو اور دلچسپی پیدا ہوگی آپ کو انشاءاللہ. لیکن ہم چاہتے ہیں کہ یہ فاؤنڈیشن جو مثبت ہم نے جیسا کہ بتایا یہ بنیاد ہے, اس بنیاد کے ساتھ میں ہم یہ چاہتے ہیں کہ گفتگو کے جملے بھی یاد کروائیں آپ کو, بات چیت کے جملے لازماً. اپنا تعارف کسی سے کیسے کرنا ہے, کسی سے اس کا تعارف کیسے لینا ہے, آپ بتانا ہے کہ میرا نام یہ ہے, آپ کا نام کیا ہے, اور میں جو ہے پاکستان کا ہوں, انڈیا کا ہوں, آپ کہاں کے رہنے والے ہیں, میں اتنے سال سے ہوں یہاں پر, آپ کیسے, یہ بہت سارے. اور ہر موضوع پر آٹھ آٹھ جملے انشاءاللہ ہم یہاں پر یاد کروائیں گے اور بتائیں گے انشاءاللہ. تو وہ لازماً جو ہے نا ضروری ہے اس کلاس سے لے کر جانا انشاءاللہ. یہ دیکھتے ہیں جملے تعارف والے, ہم تعارف کے جملے دیکھتے ہیں. ہم یہ دیکھیے, کسی سے تعارف کرنا ہوگا, بات چیت کرنی ہوگی, تو چھوٹے موٹی السلام علیکم, وعلیکم السلام تو ہمیں سب کو معلوم ہے, سب لوگ آپس میں, یہ چیز تو ہر انسان کو معلوم ہے. تعارف کے اندر سب سے پہلے السلام قبل الکلام, بات کرنے سے پہلے سب سے پہلے ہمیں سلام کرنا چاہیے کسی سے بھی. یہ جو ہے نا یہ لازماً عادت چاہیے کہ آپ آفس میں گزر, کوئی بھی گزر گیا تو سب سے پہلے خود ہی سلام کرنا چاہیے. انتظار نہیں کرنا چاہیے کہ وہ سلام کرے گا تو میں کہوں گا وعلیکم السلام. اگر چھوٹا بھی ملتا ہے تو آپ سلام کیجیے, کوئی حرج نہیں ہے, ہم چھوٹے نہیں ہوتے اس میں, ہے نا. اگر آپ مثلاً مینیجر ہیں یا اچھی پوسٹ پر ہیں اسی آفس میں, اور تھوڑا سا لوور اس کا جو ہے گریڈ کا آدمی آپ کے سامنے آ گیا, آپ خود سلام کیجیے, کوئی حرج نہیں, آپ کو زیادہ نیکی ملے گی اس میں, ہے نا. ہمیں نیکیاں سمیٹنا ہے, آپ تھوڑی نیچے ہونے ہیں, ہم نیچے نہیں ہو جائیں گے پہلے سلام کریں گے تو. ٹھیک ہے, تو ہماری عادت ہونی چاہیے السلام قبل الکلام, بات سے پہلے جو ہے نا سلام ہونے چاہیے لازماً. تو السلام علیکم, وعلیکم السلام. اب یہ بتانا ہوگا کہ میرا نام سو اینڈ سو ہے, میرا نام عبد السلام ہے, میرا نام حامد ہے, میرا نام خالد ہے, میرا نام محمد محمود ہے. تو ہم کیسے کہیں گے؟ ہم اسمی کہنا ہوگا, آپ تعارف بتائیں گے تو کہیں گے اسمی عبد السلام. کیا کہیں گے ہم؟ اسمی عبد السلام, اسمی خالد, اسمی محمود, حامد, جو بھی نام ہے. پھر لیکن کسی سے پوچھنا ہوگا آپ کا نام کیا ہے. میں نے کہا کہ بھی میرا نام کیا ہے؟ عبد السلام. میرا نام کیا ہے؟ عبد السلام. لیکن کسی سے پوچھنا ہوگا کہ آپ کا نام کیا ہے, تو ہم پوچھیں گے اس سے مسموک انت. کیا کہیں گے ہم اس کو؟ مسموک. یہ انت بھی بولنے کی ضرورت نہیں, اگر آپ صرف کہیں گے مسموک تو ہم اس کا مطلب ہوگا کہ آپ کا نام کیا ہے, واٹ از یور نیم. مائی نیم از عبد السلام, واٹ از یور نیم, واٹ اباؤٹ یو. تو ہم کہیں گے اسمی عبد السلام, اسمی عبد السلام, مسموک انت. ایسے کہیں گے مسموک انت, انا عبد السلام, اسمی عبد السلام, مسموک انت. مسموکا پڑھیں گے, لیکن جب ہم بات چیت کریں گے تو مسموکا کہنے کی ضرورت نہیں. ہم کیسے کہیں گے؟ مسموک. کیا کہیں گے ہم؟ مسموک. یہ جملے ایز اٹ از یاد کرنا ہے اور رٹنا ہے ان کو, ہے نا. دس مرتبہ رٹنا اس جملے کو تبھی یاد ہوگا وہ, ہے نا. تھوڑی سی روزانہ اگر آپ صرف آدھا گھنٹہ نکالیں گے تو آپ دیکھیے گا کہ آپ بہت کچھ سیکھیں گے. جی, یہ جملے بک میں ہیں یا
ये बुक वाले जुमले नहीं, ये हम अपनी तरफ से दिया करेंगे आपको, और ये शीट जो है ना प्रिंट आउट देंगे या ईमेल या व्हाट्सएप पर आपको भेज देंगे ये शीट इंशाल्लाह, ठीक है। तो और व्हाट्सएप सबका लिखा हुआ है हमारे पास, जो आपने जो फॉर्म फिलअप किया है तो व्हाट्सएप नंबर लिख दें और जो है और ईमेल भी लिखे लाजिमन, तो हम ईमेल में ये सेंड कर दिया करेंगे आपको। तो आप जैसे अपने हस्ब सहूलत आप उसको इस्तेमाल करें, ठीक है, इंशाल्लाह उसको कल भेज देंगे। तो मसमुक अंत, हम कैसे पूछेंगे किसी से मसमुक या मसमुक अंत, इसमें अब्दुलसलाम मसमुक अंत, इसमें अब्दुलसलाम मसमुक अंत, इसमें मोहम्मद, क्या कहा इन्होंने जी, इसमें अब्दुलसलाम, इसमें अब्दुलसलाम मसमुक अंत, इसमें समीर, इसमें समीर, तो इसमें इस्मुका, इसमें इस्मुका, इसमें अब्दुलसलाम मसमुक अंत, इसमें अब्दुलसलाम मसमुक अंत। तो किसी से पूछना होगा तो हम क्या कहेंगे, मसमुक मसमुक, ये लाजमन रटना है आपको, मसमुक है ना, इसमें कोई शर्म नहीं, कोई हया नहीं, कोई झिझक नहीं। जब हमें सीखना है तो लाजमन उसको रटना पड़ेगा, चाहे हम 40 साल के हों, 20 साल के हों, 50 साल के हों। अरबी के अंदर कहते हैं कि अल इल्मु मिनल महदी इलल लहदी, अल इल्मु मिनल महदी इलल लहदी, उर्दू में कहते हैं गोद से गोर तक, इल्म जो है ना गोद से गोर तक, इल्म हमेशा सीख ऑनगोइंग जो है ना प्रोसेस है, वो इंसान कभी भी जो है ना पढ़ना नहीं छोड़ सकता है, कभी भी इंसान अपने आखिरी मरहले में हो तभी सीखना है उसको। तो गोद से लेकर गौर तक, कब्र, गौर यानी कब्र, गोद मतलब गोद, तो इंसान को गोद से लेकर गौर तक पढ़ना है। तो ये नहीं समझना मैं 50 साल का हूँ तो अब मेरी समझ में नहीं आएगा, ये जहन से निकाल दीजिए। आप चाहे 50 साल के हों, 60 साल के हों, इससे दिमाग का कोई ताल्लुक नहीं है, लाजमन सीखेंगे आप जो भी पढ़ रहे सीखेंगे। हमारी बॉडी के आप देखा होगा, आप जो लोग साइंस पढ़े हुए उन्हें मालूम है कि हर 5-6 साल पर हमारी बॉडी की जो सेल्स हैं वो डिस्ट्रॉय हो जाते हैं, बॉडी के जो सेल्स हैं कि नहीं, खलिए, बॉडी के जो खलिए हैं हर रोज़ जो है ना टूटते फूटते हैं, और इतने टूटते फूटते हैं कि 5-6 साल के बाद हम वो नहीं रहते जो 5 साल पहले थे। एक साल का बच्चा जब 5 साल में जाता है तो बिल्कुल मुख्तलिफ हो जाता है, 5 साल का बच्चा जब 10 साल में जाता है तो बिल्कुल मुख्तलिफ नज़र आता है, और 10 साल का जो है ना बच्चा जब 20 साल में जाता है तो अलग दिखता है, और 60 साल में जाता है तो बिल्कुल ही अलग हो जाता है। एक तस्वीर 10 साल वाली ले उसकी, और एक तस्वीर उसकी 80 साल वाली ले, तो समझ में आएगा कि इसमें तो कोई वही नहीं है, दो अलग चीज़ें हैं। तो हमारी जिस्म के अंदर जो खलिये हैं, जो सेल्स हैं, वो डिस्ट्रॉय होते हैं, हर रोज़ टूटते हैं, लेकिन सिर्फ अल्लाह रब्बुल आलमीन का निज़ाम देखें, दिमाग के जो खलिये हैं वो नहीं टूट फूट होते। अगर दिमाग के भी खलिये टूट फूट हों, सेल डिस्ट्रॉय हों, तो हमारी जो मेमोरी है वो ख़त्म हो जाए, हमने 10 साल पहले जो याद किया था, जहाँ पर गए थे, हमारी मेमोरीज, हमारी याद सब ख़त्म हो जाएंगी ना, है ना। तो ये अल्लाह का निज़ाम है, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने दिमाग के जो सेल्स हैं खलिये वो वैसे ही रहते हैं, तो उसके बारे में परेशान नहीं होना है कि भाई मेरा दिमाग में जिस्म तो कमज़ोर हो गया, लेकिन दिमाग कमज़ोर नहीं होता कभी भी, इंसान का दिमाग वैसे ही रहता है। तो जहन से निकाल दे कि भाई मेरी उम्र ज़्यादा होगी तो मैं नहीं सीख सकता, ऐसा नहीं है कभी भी, ये साइंटिफिक फैक्ट नहीं है, ये किसी ने भी नहीं कहा ऐसा, ये हमारा अपना जो है ना ये अपना जाम है, ख्याल है सिर्फ ये। तो आप किसी भी उम्र में हो इंशाल्लाह सीखेंगे, ठीक है। तो मसमुका अंत, दूसरे बात जो है ना, दूसरा जुमला कहना होगा कि आपका ताल्लुक कहाँ से है, आप कहाँ के रहने वाले हैं, तो हम कहें वेयर आर यू फ्रॉम, तो हम क्या कहेंगे, मिन ऐन अंत, किसी से ये पूछना होगा कि आपका ताल्लुक कहाँ से है, इंडिया से है, पाकिस्तान से, सऊदीया से, मिस्र से, इमारात से, तो हम कैसे पूछेंगे किसी अरबी से कि आप कहाँ के रहने वाले हैं, आप बहरीनी नहीं लगते, आपको पता चला कि यार बहरीनी तो नहीं है ये, तो आप कैसे पूछेंगे आप उससे कि आप कहाँ के रहने वाले, तो हम कहेंगे मिन ऐन अंत, क्या कहेंगे हम उससे, मिन ऐन अंत, मिन ऐन अंत। अगर कोई आपसे पूछे कि मिन ऐन अंत, आप कहाँ के रहने वाले, तो आपको अगर ये कहना मैं पाकिस्तान का हूँ, मैं इंडिया का हूँ, या मैं इंडिया से हूँ, मैं पाकिस्तान से हूँ, तो हम कहेंगे अना मिन पाकिस्तान, मैं पाकिस्तान से हूँ, तो कैसे कहेंगे हम, अना मिन पाकिस्तान, अना मिन पाकिस्तान, मिन ऐन अंत, अना मिन पाकिस्तान, अना मिन अल हिंद, अना मिन अल हिंद, इस्मी अब्दुलसलाम, इस्मी अब्दुलसलाम व अना मिन अल हिंद, इस्मी अब्दुलसलाम व अना मिन अल हिंद, इस्मुका मस्मुका अंत, व मिन ऐन अंत, मस्मुका अंत, व मिन ऐन अंत, व मिन अना मिन पाकिस्तान, मिन ऐना का मतलब कहाँ से है, आपका ताल्लुक कहाँ से है, तो अना मिन अल हिंद, अना मिन अल हिंद, अंत मिन पाकिस्तान। तो ये दो जुमले सवाल के भी मैं यहाँ से हूँ, आप कहाँ से हैं, मैं यहाँ का रहने वाला हूँ, आप कहाँ के रहने वाले, ये दो जुमले। उसके बाद जुमले आगे बढ़ते रहेंगे इंशाल्लाह। उसके बाद जो है ना
उसी से दोबारा किसी ने आपसे पूछा मिन आईना अंता, फिर आप पूछे उसे वो अंत मिन आईना, आप कहाँ से, तो वही बात होगी। तो मिन आईना अंता या वो अंत मिन आईना, आगे पीछे करेंगे तो वो बात वही है वो, ठीक है। व्हाट अबाउट यू, किसी ने पूछा वेयर आर यू फ्रॉम, तो आपने कहा कि भाई आई एम फ्रॉम पाकिस्तान, एंड व्हाट अबाउट यू, तो आप पलट के उससे पूछ रहे हैं आप, तो उसका स्टाइल है ये वो अंत मिन आईन, और आपका ताल्लुक कहाँ से है, ठीक है। तो हम कहेंगे आना मिन अल हिंद, आना मिन पाकिस्तान। तो ये जो जुमलों का तर्ज याद रखना ज़रूरी है। उसके बाद ये पूछना होगा कि आप कहाँ काम करते हैं, किसी ने आपसे पूछा तो आपको समझना चाहिए कि वो क्या पूछना चाह रहा है आपसे, या अगर आपको पूछना है किसी से कि आप कहाँ काम करते हैं, तो उसके लिए जुमला क्या होगा, ऐन तश्तगिल, क्या पूछेंगे हम, ऐन तश्तगिल, क्या पूछेंगे हम, ऐन तश्तगिल। इस जुमले को वैसे ही रटना है, एज इट इज़ रटना है उसको, ऐन तश्तगिल, आप कहाँ काम करते हैं, ऐन तश्तगिल। तो उसको याद करके आप किसी से पूछिएगा, रिपीट कीजिएगा ऑफिस में या कोई वो, तो भले ही उसका पुराना साथी हो आप, बस उसे पूछिए ऐन तश्तगिल। आना इसमें अब्दुस्सलाम, ये जो है ना फ़न बनाइए इसको, लर्निंग को हंसी मजाक के अंदाज में लीजिए इसको, सीरियस नहीं होना है, घबराना नहीं है, परेशान नहीं होना, पसीना नहीं आना चाहिए, है ना। ऑफिस में जाइए तो हंसी मजाक में, जो भी आपके जो है ना बेतकल्लुफ दोस्त है उन्हें कहें कि भाई मैं अरबी सीख रहा हूँ जरा मरकज में, और वो पूछेगा भाई क्या है, ऐसा टूटे फूटे। उसके बाद क्या आना इसमें अब्दुस्सलाम, व अना मिन अल हिंद, अंत मिन आईना, व आईना तश्तगिल, मादा तश्तगिल, ऐसा उससे पूछे तो वो इंप्रेस हो जाएगा माशाल्लाह, और आपको याद हो जाएगा जो आपने याद किया वो रिपीट होना है। तो लाजमन उसको रिपीट करना अपने ऑफिस में, किसी के ऊपर भी आजमाना है उसको, भले ही ज़रूरत ना हो लेकिन जो सीख रहे हैं उसको ऑफिस में ले जाकर किसी पर डालना है, मटेरियल उंडेलना है, ठीक है। भले ही कोई भी ऑफिस में उससे जितने अपने जितने जुमले याद किए हुए लाजमन जाके उसको बताइए कि मुझे इतने जुमले याद हो गए, सिर्फ पागलपन, जुनून, जिसको क्या कहते हैं हम, जुनून। जब तक जुनून नहीं होगा सीख नहीं सकता इंसान, है ना। पैशन चाहिए, जुनून चाहिए, जिसमें जुनून है वो लाजमन सीखता है, ठीक है। इंसान 50 साल 60 साल, एक मॉरिस बुकाई बहुत बड़ा मशहूर डॉक्टर था ये, और जब कुरान के अंदर उसने आयत पढ़ी ना, जो मराहिल होते हैं बच्चे के पैदा होने, बच्चा जब हमल ठहरता है उसके बाद मरहले होते हैं, एक हफ्ते में कैसा दिखता है, दूसरे में कैसा, फिर पहले महीने में कैसा, दूसरे में, तो 9 महीने के अंदर उसके जो स्टेजेस है बच्चे के, कुरान के अंदर अल्लाह रब्बुल आलमीन ने मुख्तलिफ मराहिल बताया है उसके, मिन अलाक़तिन व मिन मुज़ग़तिन व फिर मुख़ल्लक़तिन व गैर मुख़ल्लक़तिन। जब उसको ये आयत उसने पढ़ी तो उसने कहा कि भाई ये तो किसी, क्योंकि वो खुद जो है ना एम्ब्रियोलॉजी का वो एक्सपर्ट था, वो उसी का डॉक्टर था, वो इल्मुल जनीन कहते हैं उसको, जो पेट में जो बच्चा होता है उसका माहिर था वो, उसके बारे में मालूमात। लेकिन जो स्टेजेस बताए थे कि हमल ठहरता है तो एक हफ्ते के बाद या एक महीने के अंदर कैसा दिखता है वो अंदर, फिर 2 महीने के बाद कैसा दिखता है, तो उसके जो डेवलपमेंट हो रहा है एवोल्यूशन, उसको खुद ही नहीं पता वो, जबकि वो अप टू डेट था वो आज की साइंस में। तो जो मरहले कुरान में पढ़ा उसने तो देखा कि भाई अजीब सी चीज़ है ये, तो इंसान तो ऐसा डिस्क्राइब नहीं कर सकता कभी भी, ये तो कोई लाजमन जो है अल्लाह का कलाम हो सकता है ये खालिक का। तो उसने कुरान को पढ़ने के लिए डायरेक्ट अरबी सीखी 50 साल में, कुरान उसने सोचा कि अब कुरान पढ़ता हूँ पूरा मैं, पहले तो कुरान पढ़ने के लिए उसने ट्रांसलेशन नहीं पढ़ा, उसने सीधा उसने क्या किया अरबी ज़ुबान सीखी 50 साल में, वो भी बूढ़ा था वो तो 50 साल में, और माशाल्लाह उसने फिर किताब भी लिखी। अच्छा, उसने फिर जो ना इसी मौजू पर साइंस से कंपेयर किया कुरान को भी, और वो क्रिश्चियन था ईसाई था वो, और बाइबल को भी कंपेयर किया उसने साइंस से। तो जब देखा उसने कि साइंस से कुरान की जितने स्टेटमेंट है वो साइंस से बिल्कुल परफेक्ट जो है ना मैच करते हैं, और बाइबल की जो स्टेटमेंट है वो साइंस से मैच नहीं होते, बिल्कुल अलग ही भागते हैं वो, तो ये मुस्लिम हो गया बाद में वो। और उसने किताब भी लिखी साइंस द साइंस कुरान एंड बाइबल, इस टाइप की उसने किताब भी लिखी बाद में पूरा उसमें माशाल्लाह, और बाद में बहुत वर्क हुआ। तो बहरहाल इंसान को जब जुनून हो तो फिर अरबी सीख लेता हूँ, 50 साल में उसने अरबी सीखी और कुरान का मुताला किया। हम तो माशाल्लाह बॉर्न मुस्लिम है, पैदाइशी मुस्लिम है हम तो, है ना। तो हमारा अपना फ़र्ज़ है लाजमन, और हम उर्दू ज़ुबान से हैं माशाल्लाह, तो जो लोग उर्दू ज़ुबान से उनके लिए बहुत आसान है, कोई मसला नहीं है। तो आप सबसे पहले जहन में ये रखना है हमें कि हमें अरबी ज़ुबान आसान है ना। चलते हैं इसकी तरफ इंशाल्लाह। ऐन तश्तगिल, कहाँ काम करते हैं, क्या पूछेंगे हम किसी से, कहाँ काम करते हैं हम, तो क्या कहेंगे हम, ऐन तश्तगिल। तो आपको ये बताना होगा कि मैं फलां कंपनी में काम करता हूँ, तो आप कहेंगे अश्तगिल फी, क्या कहेंगे हम। मसलन मैं मरकज़ में काम करता हूँ तो मैं कहूँगा अश्तगिल फिल मरकज़, क्या कहूँगा मैं जी, आना भी लगा सकते हैं, ना भी लगाए तो कोई हर्ज नहीं। अश्तगिल के अंदर जो आ गया उसके अंदर आना पाया जाता है, लेकिन अगर आपने बोल दिया तब भी सही है, बिल्कुल गलत है। और जब हम बातचीत करते हैं तो वहाँ पर यह नहीं देखना है कि मैं गलत बोल रहा हूँ या सही बोल रहा हूँ, आपकी ज़ुबान में दिमाग में जो आता है वो बोल जाइए बिल्कुल,
बिल्कुल भूल जाइए उसको, ठीक है, उस सिलसिले में परेशान नहीं होना कभी भी। और इवन यहाँ क्लास के अंदर भी जब पूछा जाए तो आपकी ज़ुबान में जो आता है बोलिए उसमें, ठीक है। इसी से हम इंशाल्लाह सीखेंगे, गलती करेंगे तो सीखेंगे इंशाल्लाह। तो ऐन तश्तगिल का मतलब क्या होता है, आप कहाँ काम करते हैं, क्या होता है आप कहाँ काम करते हैं, जुमलों को दिमाग में बिठाना है, अभी इसको छुपा कर पूछेंगे आपसे, ठीक है। तो ऐन तश्तगिल का मतलब आप कहाँ काम करते हैं, मैं मरकज़ में काम करता हूँ, अश्तगिल फिल मरकज़, क्या कहेंगे हम, अश्तगिल फिल मरकज़, अश्तगिल फिल मरकज़, ठीक है। मेरा नाम, मेरा नाम हामिद है तो कैसे कहेंगे हम, मेरा नाम कौन बता सकता है, मेरा नाम हामिद है, आप ट्राई कीजिएगा, मेरा नाम हामिद है तो हम कैसे कहेंगे जुमला। अब हमको दिमाग में डालना है, इसको छुपा देना है, दिमाग के अंदर रिकॉल करना है कि आया कि नहीं जुमला, मेरा नाम हामिद है तो कैसे कहेंगे आप, इस्मे हामिद, क्या कहेंगे हम, इस्मे हामिद, माशाल्लाह। मैं पाकिस्तान का रहने वाला हूँ या मैं पाकिस्तान से हूँ तो कैसे कहेंगे हम, कैसे कहेंगे, आना मिन पाकिस्तान, क्या कहेंगे हम, आना मिन पाकिस्तान, वो आना मिन अल हिंद। आप कहाँ के रहने वाले हैं, आप कहाँ से हैं तो कैसे पूछेंगे हम, कोई कौन बता सकता है आप कहाँ से हैं, आप बताइएगा आप कहाँ से हैं, मिन ऐन अंत, क्या कहेंगे हम, मिन ऐन अंत, आप कहाँ के रहने वाले हैं, आना मिन पाकिस्तान, आना मिन अल हिंद। अब अगर ये पूछना होगा कि आप कहाँ काम करते हैं तो कैसे पूछेंगे, जुमला जहन में है, छुपा दिया हमने, आप कहाँ काम करते हैं तो क्या जुमला है, ऐन तश्तगिल, आप कहाँ काम करते हैं तो क्या जुमला है, ऐन तश्तगिल, मैं मरकज में काम करता हूँ तो क्या जुमला है, अश्तगिल फिल मरकज, अश्तगिल फिल मरकज, ऐन तश्तगिल, अश्तगिल फिल मरकज, ऐन तश्तगिल, अश्तगिल। शुरू में मुश्किल लगेगा लेकिन जब आप उसको 10 मरतबा रटेंगे तो जुबान पे चढ़ चुका होगा इंशाल्लाह। शुरू में जब मैं पढ़ता था तो मेरे लिए भी मुश्किल था, वो हर इंसान का यही, हर इंसान जो है ना इसी मरहले से गुजरता है जो भी सीखता है। तो हमने कोई रेडीमेड जो है ना कोई फाइल डाउनलोड नहीं की है ना, डाउनलोड जो नहीं होता है, वो आएगा वो टाइम भी, तो इंसान जो है ना फिर वो पढ़ने की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी, लेकिन कयामत आ चुकी होगी उस टाइम पर, है ना, लेकिन उसको टाइम है तो इसलिए उसके इंतज़ार में नहीं रहना, हमें रटना है, ठीक है। तो आप कहाँ काम करते उसका जुमला क्या है, ऐन तश्तगिल, क्या जुमला है, ऐन तश्तगिल, मैं मरकज में काम करता हूँ उसका क्या जुमला बताया हमने, अश्तगिल फिल मरकज, अश्तगिल फिल मरकज, ऐन तश्तगिल, अंत अश्तगिल फिल मरकज, ऐन तश्तगिल, अश्तगिल फिल मनामा, ऐन तश्तगिल, अश्तगिल फिल मकतब, कंपनी का नाम बताना होगा तो हम कैसे कहेंगे, मसलन मुझे ये कहना होगा मैं मिनिस्ट्री में काम करता हूँ तो मैं कहूँगा अश्तगिल फिल विजारा, मैं मिनिस्ट्री में काम करता हूँ तो कैसे कहूँगा मैं, अश्तगिल फिल विजारा। आप कहेंगे कि भी किसी कॉन्ट्रैक्टिंग कंपनी में काम करते हैं तो आप कहेंगे अश्तगिल फी शरका अल मुकावलात, या आपकी कंपनी का नाम याद है तो आप शरका बोलकर कंपनी का नाम लगाइए उस पर। मसलन आपकी कंपनी कोई है प्राइवेट कंपनी के अंदर, किसी कंपनी में है मसलन, तो आप कहेंगे मसलन मेरी कंपनी का नाम अल वतनिया है मसलन, सपोज, तो हम कहेंगे अश्तगिल फी शरका अल वतनिया, क्या कहेंगे हम, अश्तगिल फी शरका अल वतनिया, अल वतनिया कंपनी का नाम समझ लें, तो हम शरका लगाएंगे वहां पर, कंपनी के लिए क्या लफ्ज होगा, शरीका, अश्तगिल फी शरका अल वतनिया। उसके बाद जो है ना क्या काम करते हैं आप, क्या हैं आप, मादा तश्तगिल, आप क्या काम करते हैं तो क्या हुआ, मादा तश्तगिल, आप क्या काम करते हैं जुमला क्या होगा, मादा तश्तगिल, आप क्या काम करते हैं, यानी आप इंजीनियर हैं या ये कि फिर मैनेजर हैं या सुपरवाइज़र हैं या फिर मुदर्रिस हैं या स्टूडेंट हैं, तो मादा तश्तगिल का मतलब आप क्या काम करते हैं। तो अगर आप इंजीनियर तो कहेंगे अना मुहंदिस, क्या कहेंगे हम, अना मुहंदिस, क्या कहेंगे हम, अना मुहंदिस, अना मुहंदिस। अगर आप जो है ना सेल्स एग्जीक्यूटिव हो तो कहेंगे हम अना मंदूब मबियात, आप जो भी हैं उसके लिए अल्फाज हमसे पूछ लीजिएगा बाद में कि भाई मुझे मैं ये हूँ उसके लिए क्या लफ्ज़ है, मैं हमने इसे मिसाल के तौर पर जिक्र किया इसको। तो सेल्स एग्जीक्यूटिव या सेल्स रिप्रेजेंटेटिव कहेंगे अना मंदूब मबियात, अना मंदूब मबियात। सुपरवाइज़र हैं मसलन आप अकाउंटेंट हैं तो हम कहेंगे अना महासिब, अना महासिब। अगर आप जो है ना सुपरवाइज़र है तो कहेंगे अना मुशरिफ, अना मुशरिफ। अगर मैं टीचर हूँ तो कहूँगा अना मुदर्रिस, अना मुदर्रिस। अगर मैं तालिब इल्म हूँ तो क्या कहूँगा मैं, अना तालिब, अना तालिब, अना तालिब। तो जुमले याद हुए, इसमें अब्दुस्सलाम, दोबारा सुनिएगा इसको, छुपा कर जहन में डालिएगा अभी जो जुमले हमने बताए, इसमें अब्दुस्सलाम, इसमें अब्दुस्सलाम, इसमें अब्दुस्सलाम, मस्मुक अंत जी, हम कन्वर्सेशन करते हैं इनके साथ में और आप जहन में रखिएगा। अना मिनल हिंद, अना मिनल हिंद, मिन ऐन अंत,
انا من باكستان من اين انت انا من باكستان من اين انت انا من باكستان من اين انت انا من باكستان كلهم من كلكم من من باكستان من الهند من من الهند ما شاء الله من اين انت من الهند من بومبي انا من الهند انا من ناغپور ٹھیک ہے کوئی مسئلہ نہیں آپ انڈیا پاکستان ہم ایسے کہہ رہے ہیں یہ تو المؤمنون اخوة انما المؤمنون اخوة سارے مسلمان دنیا میں کہیں بھی رہتے ہو سب بھائی ہیں یہ تو یہ جغرافیائی حدود ہے ہمیں اس کو نہیں دیکھنا ہے انما المؤمنون اخوة قرآن میں فرمایا اللہ نے سارے مومن ایک دوسرے کے بھائی ہیں یہ جو ہے نا کلر اور نیشنلٹی اور یہ حدود یہ سب اللہ کے یہاں پر نہیں ہے یہ ایمان کی بنیاد ہے صرف ایک ٹھیک ہے تو جملہ پھر یاد رکھنے کا ہے انا من اینا انتا انا من الہند انا من پاکستان اس کے بعد جو ہے نا آپ کہاں کام کرتے ہیں کا جملہ ہے ذہن میں اینا تشتغل کیا جملہ ہے اس کا اینا تشتغل اینا تشتغل اینا تشتغل کیا ہے جملہ اینا تشتغل آپ پھر میں کام کرتا ہوں کسی کمپنی میں آپ بتائیے کہ میں الوطنیہ کمپنی میں کام کرتا ہوں کیا جملہ ہے اشتغل اشتغل فی شرکا الوطنیہ اشتغل کیا کہیں گے ہم اشتغل فی شرکا الوطنیہ اين تشتغل اين تشتغل اشتغل فی شرکا بن ہندی اين تشتغل اشتغل فی شرکا بن ہندی ایسا ہی بولنا ہے تعارف کے لیے ضروری ہے یہ جملہ یاد کرنا بہت ضروری ہے اين تشتغل اشتغل فی الداخلیہ وانا ایضا اشتغل فی الداخلیہ ما شاء اللہ اين تشتغل اشتغل من شركه كانو ما شاء الله اشتغل في شركه كانو اشتغل في شركه كانو اين تشتغل انت ما اسمك انت ما اسمك اسمي ابراهيم من اين انت انا من البنغلاديش ما شاء الله انا من الهند ما اين تشتغل اشتغل في التيلر اشتغل في الخياطه اشتغل في الخياطه خياطه تيلرينج کے لیے جی اشتغل ہاں فی شرکت الخیاطہ خیاطہ کہتے ہیں ٹیلرنگ کو کیا کہتے ہیں اور ٹیلر کو کہتے ہیں خیاط ٹیلر کو کیا کہتے ہیں ہم جو کام کرتے ہیں اس کا لفظ لازماً یاد کرنا ہے ہمیں کیا ہے تو ٹیلر کو کیا کہتے ہیں خیاط اور ٹیلرنگ کو کیا کہتے ہیں خیاطہ کیا کہتے ہیں ہم تو آپ کہیں گے انا اشتغل فی شرکا خیاطہ ایسا کہیے گا آپ ٹھیک ہے اچھا اس کے بعد آپ کیا ہیں یا آپ کیا کام کرتے تو ماذا تشتغل کیا بتایا ہم نے آپ کیا کام کرتے ہیں ماذا تشتغل اس کا جواب کیا ہے کوئی بتا سکتا ہے ماذا تشتغل کا انا اشتغل یا انا محاسب انا مہندس یا انا شرطی جو ہیں آپ وہ بتانا ہے ٹھیک ہے تو الحمدللہ ہمارے پاس یہ جملے جو ہیں انشاءاللہ آپ کو پوسٹ کر دیے جائیں گے تعارفی جملے جب یہ یاد ہو چکے ہوں گے اگلے ہفتے دوبارہ ہم اب آپس میں پوچھیں گے یہ جملے آج تو سمجھانا تھا اس لیے ہم نے زیادہ وقت لگایا اس پر یہ جملے دوبارہ ہم آپ سے پوچھیں گے آپ جواب دینا ہے آپ کو ہر ایک کو ہر فرد کو جواب دینا ہے ہمارے سوال کا ہم عربی میں پوچھیں گے آپ عربی میں جواب دیجیے گا تاکہ جو ہے یہ جملے اچھی طرح دماغ میں بیٹھ جائیں جب سمجھ لیں گے کہ یہ جملے الحمدللہ بیٹھ گئے زبان پہ چڑھ گئے تو ہم پھر دوسرے جملے بتائیں گے اور تو اس طرح بڑھتے رہے گا آٹھ جملے اس طرح بڑھتے رہیں گے انشاءاللہ آپ کے پاس ایک سمندر ہوگا انشاءاللہ جملوں کا تو اب بہت ساری چیزیں آپ بول پائیں گے انشاءاللہ اور یہ جو بنیاد پڑھنے کتاب ماشاءاللہ زبردست کتاب ہے وہ پوری دنیا میں چلتی ہے ہر انسان فائدہ اٹھا رہا ہے انشاءاللہ تو استقامت ضروری ہے لیکن جم کر سیکھنا ضروری ہے آپ دو مہینے کے بعد جو ہے نا آپ نہیں آئیں گے تو پھر جو ہے کبھی بھی نہیں سیکھ سکتے آپ دنیا کی کسی بھی کلاس میں جائیں گے تو آپ نہیں سیکھ سکتے اگر آپ کے اندر تسلسل نہیں ہے سیکھنے کا تو نہیں سیکھ پائیں گے زیادہ تر لوگ غلطی یہی کرتے ہیں کہ چار مہینے سیکھتے اس کے بعد چھوڑ دیتے پھر دو سال کے بعد پھر خیال آتا نہیں یار سیکھنا چاہیے پھر شروع کرتے پھر تین مہینے سیکھتے پھر چھوڑ دیتے ڈرائیونگ والے بھی ایسے کرتے پانچ پانچ سال لائسنس نہیں لیتے پوچھا کہ بھائی پانچ سال ہو گئے مجھے صرف رینیو کرتے ہر سال کیوں بھائی وہ جو ہے نا مہینہ دو مہینہ کرتے پھر جو ہے نا چھوڑ دیتے جب ایک مرتبہ فیل ہو تو پھر چھوڑ دیتے پھر دو سال کے بعد شروع کرتے تو یہ عمل جو ہے نا پوری زندگی جاری رہتا ہے ان کا تو جاری مت رکھیے اس کو ایک مرتبہ شروع کیجیے اور پکڑیے تو ان شاء اللہ ایک مضبوط بنیاد بن جائے گی ہے نا تو ان شاء اللہ یہ جو ہے ہم اسی پہ ختم کرتے ہیں ان شاء اللہ اور وہ یہ بتائیے گا کہ بھی دروازے کے لیے کیا لفظ ہے ایک مرتبہ ہم ریوائز کرتے ہیں کیا بتائیں گے ہم دروازے کے لیے لفظ بابن ہماری یہ کلاس ڈیڑھ گھنٹے کی چونکہ ہفتے میں ایک ہی دن ہے یہ
हफ्ते में एक ही दिन है, इसलिए हम थोड़ा सा लंबा खींचते, बर्दाश्त कीजिएगा उसको। दो दिन होते तो इंशाल्लाह हम एक ही घंटा लेते फिर आपका, बस इंशाल्लाह दो मिनट में ख़त्म कर देंगे। तो दरवाजे के लिए क्या लफ्ज़ है हमारे पास? बाबुन। क्या लफ्ज़ है? बाबुन। और घर के लिए क्या लफ्ज़ है? बैतुन। घर के लिए क्या लफ्ज़ है? बैतुन। और चाबी के लिए क्या लफ्ज़ है? मिफ्ताहुन। क्या लफ्ज़ है? मिफ्ताहुन। और खुला हुआ, खुला हुआ के लिए क्या लफ्ज़ है? मफ्तूहुन। मिफ्ताहुन मफ्तूहुन, मिफ्ताहुन मफ्तूहुन। मफ्तूह का मतलब खुला हुआ, और मिफ्ताह का मतलब चाबी, मिफ्ताह का मतलब चाबी। और कौन सा नया लफ्ज़ पढ़ा है हमने, याद है जी? मुगलकुन। बंद के लिए क्या है लफ्ज़? मुगलकुन। क्या कहेंगे हम? ऑफिस बंद है तो कहेंगे अल मकतब मुगलक। ऑफिस बंद है तो क्या कहेंगे हम? अल मकतब मुगलक। ऑफिस खुला है तो कहेंगे अल मकतब मफ्तूह। मस्जिद बंद है तो कहेंगे अल मस्जिद मुगलक। मस्जिद खुली है तो क्या कहेंगे? अल मस्जिद मफ्तूह। मरकज खुला है तो कहेंगे अल मरकज मफ्तूह। मरकज बंद है तो कहेंगे अल मरकज मुगलक। मरकज बंद है तो क्या कहेंगे हम? अल मरकज मुगलक। तो मुगलक का मतलब बंद, मुगलक का मतलब बंद, और मफ्तूह का मतलब खुला हुआ। और हादा और माहादा और अहादा, ये तीन लफ्जों को साथ में लेकर चलना है। हादा का मतलब ये, और अहादा क्या है? ये अहादा किताब, क्या ये किताब है? और माहादा ये क्या है? तो ये तीन अल्फाज को साथ में लेके चलना है। इसी पर इंशाल्लाह हम ख़त्म करते हैं, और अगले हफ्ते इंशाल्लाह फिर दोबारा ये चीज़ें जो है ना, नई चीज़ें पढ़ेंगे और पुरानी जो पढ़ी हुई है उनको रिवाइज़ करेंगे, रिपीट करेंगे, और इंशाल्लाह ये पीछे की चीज़ें छोड़ कर नहीं जाएंगे, वो साथ में ले लेकर चलेंगे इंशाल्लाह। तो इंशाल्लाह आपकी ज़ुबान खुलेगी, दिमाग भी खुलेगा इंशाल्लाह, और कोई भी चीज़ मुश्किल नहीं है, है ना? इम्पॉसिबल, आई, तो इम्पॉसिबल को आई एम पॉसिबल पढ़ना चाहिए। इम्पॉसिबल को क्या पढ़ना चाहिए हमने? आई एम पॉसिबल पढ़ना चाहिए, इम्पॉसिबल थोड़ी पढ़ना चाहिए हमने, ठीक है? तो नथिंग इज़ इम्पॉसिबल, ठीक है? कोई भी चीज़ नामुमकिन नहीं है, तो हमेशा इम्पॉसिबल को आई एम पॉसिबल पढ़िए जहन में, ठीक है? सुभानकल्लाहुम्म वबिहम्दिका अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता अस्तग़फिरुक व अतूबु इलैक। चले इंशाअल्लाह मुलाकात होगी, मअ अस्सलामा, इला अल्लिक़ा इंशाअल्लाह। अस्सलामु अलैकुम।